I would now like to invite PIFAA founder core committee member, Mr. Dinesh Kothavde, to introduce our next speaker for the evening, Mr. Hitesh Mali. Now, last time when I had introduced the speaker, I had told about that you can find in this speaker the class of Tendulkar and flamboyance of Sehwag. I don't have words to describe him. He remains one of my favorite speakers. I think we can add to it that he also has the class of Sunil Gavaskar or the consistency of Virat Kohli and everything. But Dinesh Kothavde will tell you more about him. Thank you, Harshavardhan. Ladies and gentlemen, it is a great pleasure and privilege for me to introduce our second guest speaker this evening, Sri Hitesh Mali, sir. Working as a trainer with ICICI Prudential Mutual Fund at present, Sri Mali brings with him more than 22 years of capital market experience while dealing with various stakeholders in this field. A science graduate from MS University of Vadodara, he honored his skills as a trainer and advisor in several prestigious institutions, including IMM Ahmedabad and Nirma University of Gujarat. As a result, he can speak with authority on a wide range of topics such as mutual fund distribution, investment advice, depository operations, equity derivatives, risk management, and so on. Armed with the insights he developed into the behavior of markets, investors, and corporate owners, Sri Mali has trained and advised more than 12,000 mutual fund advisors, over 50,000 sub-brokers, and nearly 1.5 lakh investors. Great thing. He had participated in about 1,000 seminars so far. The titles of some of these sessions he had conducted truly reflect how motivating his speeches are. They include Naya Zamana Nayi Soch, Power of Focus, Market versus Mindset, Kal Aaj Aur Kal, Rich Broker, Poor Broker, Why Invest in India, and What Clients Want. Business planning, improvement in clients' experience, branding and marketing are the cornerstones of his monumental work spread over the last two decades. A large number of leading business institutions in our country are among his beneficiaries. They include big names such as Motilal Oswal Securities, HDFC Asset Management Company, ICICI Prudential Asset Management Company, Birla Sun Life Asset Management Company, Kotak Karvi Distributors, Indian Medical Association, and many more. I am sure Sri Mali's interaction with us here today will be as educative and inspiring as ever with these words. I now invite Sri Mali to address us. Thank you. Sir, good evening. Yeah, thank you very much, Pune, and thank you very much, Pune Advisor Association. Aaj to aisa din hai, generally Pune is all about a Friday weekend. Aur usme bhi aaj ek acha sa ek festival mil gaya. Aaj ka festival hai Shivratri. Abhi aise bhi main sab Google kar raha tha. To Shivratri ka matlab hi hota hai ke Shiv ka celebration. Aur aise mahol mein, chutti ke din, सेविंग इन्वेस्टिंग की बात करना इज नॉट ए मुझे लगता है थोड़ा हेडेक वाला काम लगता है बिकॉज जब व्हेन इट कम्स टू इंडिया एज ए हितेश माली मैं ऐसे एक प्रोफेशन पे हूँ कि इंडिया के हर एक सेंटर पर शाम को 6:30 बजे कहीं ना कहीं बात करता रहता हूँ मैंने देखा है कि व्हेन इट कम्स टू अ सेविंग एंड इन्वेस्टिंग और शेयर मार्केट तो लोगों को थोड़ी बहुत स्ट्रेस आ जाती है ये उनको लगता है कि सबसे डिफिकल्ट जो सब्जेक्ट है दैट इज अ सेविंग एंड इन्वेस्टिंग मुझे लगता है कि अगर इसका सबसे इजीएस्ट जो प्रिंसिपल है टू लर्न अबाउट अ सेविंग एंड इन्वेस्टिंग सो फर्स्ट यू हैव टू सेलिब्रेट अबाउट दिस कंसेप्ट ये चीज को जितना सेलिब्रेट करोगे उतना ज्यादा आपका पैसा बनेगा बाय द वे माय मैसेज टू ऑल ऑफ यू कि अगले 15 साल इंडिया के नाम पर लिखन आने वाले है इंडिया इज अ लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी है इंडिया विल बी अ लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी और ये अपॉर्चुनिटी को अपने बेनिफिट में कन्वर्ट करना भूलिएगा मत दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट मैसेज फ्रॉम माई साइड बाय द वे साहब ने मेरा अच्छा सा इंट्रोडक्शन दे दिया ऑलवेज ऐसे इंट्रोडक्शन मुझे अच्छे ही लगते हैं एक ही चीज थोड़ा बहुत जो मुझे गलत लग रहा है साहब ने बोला कि उनका बहुत एक्सपीरियंस है 22 साल का एक्सपीरियंस है बट आजकल मैं पूरे इंडिया में ट्रैवल करता हूँ तो एक्सपीरियंस की कम बात करता हूँ जब से अडवाणी साहब के जो हाल मैंने देखे हैं कि देश में लोगों को एक्सपीरियंस वाले लोग नहीं चाहिए ये देश में लोगों को नई सोच वाले लोग चाहिए सो आई बिलीव इन अ नई सोच और जब तक नई सोच में नहीं आओगे तब तक पैसा नहीं बनेगा जैसे साहब ने भी बिश्नोई सर ने अच्छा सा एक चीज बताया था अबाउट ए ग्रैंड फादर
See, सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है इंडिया में when it comes to invest, पीपीटी चालू कर देना सर, यहां से ऑपरेट करना है मुझे, थैंक यू. सी दिस इज ऑल अबाउट या सी सबसे पहले तो एक अगले 15 साल की अपॉर्चुनिटी को समझना है तो स्लाइड्स को थोड़ा डिटेल में ध्यान से पढ़ लो. 1927 मार्क ट्वेन वन ऑफ द ग्रेटेस्ट ट्रेनर मैनेजमेंट गुरु. आज से 80 साल पहले लाइन लिखा गया था यूएसए में. ये लाइन पहले आप आराम से पढ़ लो, उसके बाद आज का डिटेल हम लोग डिस्कशन करते हैं. मैं रिपीट कर लेता हूं. इफ यू डोंट रीड द न्यूज़पेपर यू आर अनइन्फॉर्म, यू इफ यू रीड द न्यूज़पेपर यू आर मिस इन्फॉर्म. सर 80 साल पहले लिखा गया था इंडिया में 2017 में 100% सही जा रहा है. By the way, my message to all of you, कि मैं मीडिया के अगेंस्ट में नहीं हूं. This is all about our human behavior. ब्रेन का अगर बिहेवियर चेक करोगे, उसके सामने अगर दो न्यूज रखते हो आप, वन इज अ नेगेटिव न्यूज एंड सेकेंड इज अ पॉजिटिव न्यूज, तो जनरली आदमी का ब्रेन सबसे पहले नेगेटिव न्यूज पर चला जाता है. और जैसे ही नेगेटिविटी आपके अंदर आ जाती है तो यू फील लिटल बिट स्ट्रेस, आपको लगता है कि नहीं ये सब कुछ अच्छा नहीं चल रहा है. और बाय द वे 80 years back पहले जब ये लिखा गया था तब तो एक ही आपका मीडिया था एंड दैट वॉज फेमस एज ए प्रिंट मीडिया. आज तो आपके पास तीन दोस्त थे, वन इज अ प्रिंट मीडिया, सेकेंड इज अ इलेक्ट्रॉनिक मीडिया एंड तीसरा सबसे रिस्कीएस्ट सोशल मीडिया. अगले 15 साल सेविंग इन्वेस्टिंग से अगर आपको पैसा बनाना है तो माई फर्स्ट मैसेज टू ऑल ऑफ यू, ये तीन चीज को अवॉइड कर देना. बाकी हर एक चीज के लिए आप यूज करना, तीन मीडिया के खिलाफ में नहीं हूं. आई एम अगेंस्ट कि अगर ये दो पैटर्न को आप साथ में समझोगे, वाई आपको ये अवॉइड भी करना पड़ेगा. दीज आर द सम डेटा और सबसे इंटरेस्टिंग चीज के नाउ या सेविंग एंड इन्वेस्टिंग. ये आई थिंक ये जो वर्ड है 50-100 साल पुराना तो पक्का ये शब्द होगा, बट आजकल पूरे इंडिया में इसकी बात करनी पड़ती है अबाउट सेविंग एंड इन्वेस्टिंग. हमें लगता है कि 80% इन्वेस्टर जो है वो आज की तारीख में सेविंग क्या है और इन्वेस्टिंग क्या है ने दोनों का एक्चुअल में मीनिंग नहीं समझता है. बाय द वे सेविंग ऐसी चीज है कि सेविंग इज ऑल अबाउट ए थ्री पैरामीटर. आप एफडी कर लो, पोस्ट ऑफिस में रख लो, सम ऑफ द ट्रेडिशनल इंश्योरेंस स्कीम, देन आपका गोल्ड उसमें आ जाता है. एंड इन्वेस्टिंग इज ऑल अबाउट ए रियल एस्टेट, इक्विटी एंड इक्विटी लिंक म्यूचुअल फंड. सबसे अच्छी चीज ये है व्हेन इट कम्स टू अ म्यूचुअल फंड, जो भूषण साहब ने एक अच्छा स्टार्ट दिया था. इंडिया में एक गलत परसेप्शन बन चुका है कि म्यूचुअल फंड इज इक्वल टू अ स्टॉक मार्केट और स्टॉक मार्केट का कोई भरोसा नहीं मीन्स म्यूचुअल फंड का कोई भरोसा नहीं. इट्स ऑल अबाउट ए नेगेटिव परसेप्शन, इट्स अ रॉन्ग परसेप्शन. म्यूचुअल फंड एक ऐसी चीज है कि वहां पे अगर एक्चुअल में देखने जाओ तो आपके गोल्ड के भी म्यूचुअल फंड होते, एफडी जैसी जो प्रोडक्ट होते ऐसे भी म्यूचुअल फंड होते. इवन इंडिया में तो अभी शुरुआत आएगी थोड़े टाइम के बाद, बट रियल एस्टेट के भी म्यूचुअल फंड आने वाले. सो पहले एक तो एक क्वेश्चन निकाल देना कि मैं एफडी में रखूं या म्यूचुअल फंड में रखूं, मैं गोल्ड में रखूं या म्यूचुअल फंड में रखूं, मैं रियल एस्टेट खरीदूं या म्यूचुअल फंड में रखूं. नहीं सर, म्यूचुअल फंड इज अ टॉप एसेट क्लास और ये म्यूचुअल फंड इज द ओनली एसेट क्लास इन इंडिया कि जहां से आप सेविंग भी कर सकते हो और इन्वेस्टिंग भी कर सकते हो. और एक डेटा आपके साथ शेयर कर लेता हूं, इंडिया में आज म्यूचुअल फंड इंडस्ट्री 17 लाख करोड़ की है, उसमें से सिर्फ 5 लाख करोड़ आपके इक्विटी लिंक म्यूचुअल फंड में है और 12 लाख करोड़ जो आपके सेविंग वाले इंस्ट्रूमेंट में पड़ा है. तो आपका जो एक परसेप्शन है कि म्यूचुअल फंड इज इक्वल टू स्टॉक मार्केट, नो, सिर्फ 5 लाख करोड़ ही उसमें पड़ा है. सेकंड एक डेटा आपके साथ शेयर कर लेता हूं, जब भी हम लोग ये 17 लाख करोड़ की बात करते हैं तो लोगों को लगता है बहुत पैसा आ चुका लगता है म्यूचुअल फंड इंडस्ट्रीज में. तो आपके साथ एक डेटा शेयर कर लेता हूं कि बैंक एफडी में इंडियंस ने 100 करोड़ से ज्यादा रखा है, गोल्ड में इंडियन ने मोर देन 100 करोड़ दे इन्वेस्टेड इन टू अ गोल्ड मोर देन 100 करोड़. म्यूचुअल फंड सिर्फ 17 लाख करोड़ की आई थिंक इज ए न्यू बॉर्न बेबी एज एसेट क्लास इन इंडिया. ये एसेट क्लास को समझ लोगे तो बहुत पैसा बनेगा. जैसे साहब ने एक अच्छी चीज बताई थी ग्रैंडफादर वाली स्टोरी, इंडिया में एक सबसे बड़ा प्रॉब्लम क्या है कि दादाजी 40 साल पहले हमें सिखा के गए थे कि बेटा लाइफ में कोई रिस्क मत लेना और पैसा एफडी में ही रखना. दादाजी ने 40-50 साल पहले सिखाया था. अभी दादाजी को 50 साल पहले वो नहीं मालूम था कि मेरा पोते का पोता जो आएगा वो 50-60-70 हजार का मोबाइल फोन भी यूज करेगा, और दादाजी को 40 साल पहले नहीं मालूम था.
सर पेटेंट क्या समझना है कि 50 साल 40 साल पहले दादाजी ने समझाया था कि बेटा लाइफ में रिस्क मत लेना और एफडी करना। सर आज का मंत्र ये बन चुका है कि आप रिस्क नहीं लोगे वही सबसे बड़ा रिस्क है। चॉइस इज योर्स, चॉइस इज योर्स। सेविंग और इन्वेस्टिंग को समझना है। बाय द वे व्हेन इट कम्स टू अ रिस्क ने, और म्यूचुअल फंड तो एक सबसे बड़ा पॉपुलर एसेट क्लास है, 90% इन्वेस्टर हमें एक ही चीज पूछते हैं कि अगर म्यूचुअल फंड इतने अच्छे है तो आप नीचे वो धीरे से वो लाइन क्यों लिख देते हो, म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट्स आर सब्जेक्ट टू, हाँ बोले ये क्यों लिखते हो, बाकी तो कोई नहीं लिखते। तो वो भी डेटा आपके साथ शेयर कर लूंगा। बट सबसे पहले मुझे मालूम है आज यहां पे जितने भी लोग आए वो एक ही चीज जानने के लिए आए कि बाजार क्या होगा, मार्केट क्या लगता है, फाइनली तो वही चीज जानने आयो। बाय द वे अगर म्यूचुअल फंड को समझना है तो बाजार को समझने की जरूरत नहीं, पहले देश को समझ लो, ये देश के साथ क्या चल रहा है। नाउ आई थिंक दिस इज द वन ऑफ द बेस्ट थिंग, और मेरा एक ही लाइन याद रखना, और दैट इज द फर्स्ट लाइन, बीता हुआ कल या आने वाला पल। सर 127 करोड़ का देश है, 127 करोड़ का देश का एक कॉमन पैटर्न है कि ऑलवेज दे बिलीव इन अ बीता हुआ कल, के पिछले सालों में देश में ये हुआ था। माई मैसेज टू ऑल ऑफ यू, आज शिवरात्रि का एक अच्छा दिन है, बीता हुआ कल भूल जाओ, आने वाले पल के ऊपर फोकस करना स्टार्ट कर दो, ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। चलो सबसे बेस्ट मैं आपको तीन स्लाइड दिखा देता हूं, 1995 टू 2005 बीता हुआ कल, 2005 टू 2015 बीता हुआ कल, एंड 2015 टू 2025 आने वाला पल। सर चॉइस आपके साथ दो है, या तो पिछले 20 साल की बात करो या आने वाले 10 साल पे फोकस करो। अगले 10 साल, अगर मैं काफी इन्वेस्टर को भी बोलता हूं कि अगर आपको SIP करनी है, म्यूचुअल फंड में लमसम भी पैसा रखना है ना, तो 2025-2030 तक ये देश में पैसा लगाओ। अगर रियल इंडिया को समझना है, ये देश की अपॉर्चुनिटी को देखना है, ये देश के लिए आपको प्राउड अगर चाहिए ना, तो 2015-25 में ये देश आपको देके जाएगा। बाय द वे एक डिस्क्लेमर दे देता हूं, एवरीडे हम लोग इंडिया में ट्रैवल करते हैं, जब भी इंडिया लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी और ये देश बहुत आगे बढ़ेगा ये चीज की बात करते हैं ना, तो 90% लोगों को लगता है कि शायद ये बोलने वाला मोदी भक्त होगा। तो एक डिस्क्लेमर दे देता हूं सर कि आज की इवेंट में आप शिवसेना के साथ हो, आप कांग्रेस के साथ हो, आप बीजेपी के साथ हो, मैं सबके साथ रहता हूं, क्योंकि जनरली एज ए पब्लिक स्पीकिंग मैं एक चीज सिखाऊं कि आप कोई भी पार्टी को बिलोंग्स करता हो, फाइनली एंड ऑफ द सेशन मुझे आपका चेक चाहिए, बस दैट्स माय पर्पस। नहीं तो काफी बार क्या होता है कि आप कांग्रेस को सपोर्ट करते रहते हो और मैं सिर्फ मोदी मोदी साहब बोलता रहूं, तो आप फिर डिसाइड कर लेते हो कि नहीं ये बंदे को भी मैं चेक ही नहीं दूंगा। सो डोंट डू दिस सर, ये देश में अपॉर्चुनिटी है, और मेरा तो मकसद भी ऐसा है कि राहुल गांधी साहब भी बड़ा सा बड़ा पैसा म्यूचुअल फंड में लगा ही दे, क्योंकि 15 साल में ये देश तो पक्का आज आने बढ़ने वाला है। सीन ये देश की पैटर्न को समझो, 127 करोड़ के देश के पीछे तीन फंडामेंटल है, और तीन फंडामेंटल कौन से, फर्स्ट इज अ यूथ पावर। आज ये देश में 29% पॉपुलेशन आर बिलो एज ग्रुप ऑफ 15, 30 से 40 करोड़ का पॉपुलेशन आज यंग जनरेशन वाला, यूथ, यूथ पावर जिसको बोलते हैं। यूथ पावर की जब बात करते हैं तो उसके साथ उनका एक पैटर्न चेक कर लेना। मेरा एक सबसे इजीएस्ट क्वेश्चन पूछ लेता हूं आपको, लेट से यूथ ने फर्स्ट डे की उसकी सैलरी आई फर्स्ट मंथ की 25,000 रुपया, 50,000 रुपया, नेक्स्ट डे मॉर्निंग फर्स्ट सैलरी जैसे ही उसके हाथ में आएगी वो हमारे पुणे के एडवाइजर के पास जाएगा कि साहब मेरा कोई SIP स्टार्ट कर दो, या नेक्स्ट डे मॉर्निंग वो हीरो होंडा के शोरूम में जाएगा कि मुझे हफ्ते पर बाइक चाहिए, कहां जाएगा 100%, कहां जाएगा बाइक लेने। तो सबसे पहला ये पैटर्न कहां पे बदलने वाला है, दैट इज कि डे बाय डे हम लोग स्पेंडिंग की ओर आगे बढ़ रहे। सो वन एक क्लासिक एग्जांपल दे सकता हूं कि देश कितना बदल चुका है। मेरे ही एक इवेंट में एक साहब आए थे, सीनियर सिटीजन साहब थे, उन्होंने बताया था कि हितेश मेरा रिटायरमेंट का लास्ट मंथ का जो सैलरी है वो मेरे बच्चे का फर्स्ट मंथ का सैलरी है, दैट इज द डिफरेंस बिटवीन बीता हुआ कल एंड आने वाला पल। सर ये यूथ बहुत बड़ी ताकत से आ रहा है, एंड बाय 2030 KPMG इज अ लीडिंग कंसल्टेंसी फर्म, उनका एक अभी अच्छा एक रिपोर्ट आया है, एज पर द रिपोर्ट बाय 2030 हम लोग वर्ल्ड में नंबर वन पॉपुलेशन में बन जाएंगे, हम लोग चाइना को भी ओवरटेक कर लेंगे। आज चाइना सबसे नंबर वन है, इंडिया सेकंड नंबर पर है,
by 2030 150 करोड़ का देश बन जाएगा. बाय द वे आज शाम को घर पे जाके प्राउड मत लेना कि हम लोग पॉपुलेशन में देखो चाइना को पीछे रख दिया, वो बात करने नहीं आया हूं सर. रियल चाइना हमारे से बहुत आगे है, सो हम लोग कभी उसको मैच करना इज क्वाइट डिफिकल्ट. बट जो रियल पावर बनने वाला है कि बाय 2030 150 करोड़ का देश बनेगा, बट जो एवरेज इंडियन की एज बनने वाली है वो 32 साल की, 32 इयर्स की एवरेज इंडियन की एज बनेगी. यानी आप पूरे पुणे में ट्रैवल करोगे, पूरे इंडिया में ट्रैवल करोगे, रेलवे में जाओगे, एयरपोर्ट पर जाओगे, मॉल्स में जाओगे, तो आपको 30-32 साल का पॉपुलेशन देखेगा. काफी लोगों को लगता है कि देश बूढ़ा हो चुका है सर, एज पर दिस डेटा हमें लग रहा है कि देश तो अभी जवानी में जा रहा है. और ये देश की जो अपॉर्चुनिटी है सिर्फ यूथ पावर ही बदल देगी. सेकेंड पावर, जो सेकंड पावर, तो मैं खुद इंडिया में ट्रैवल करता हूं साहब, एवरीडे एक सिटी में रहता हूं. मुझे लगता है कि जो सेकंड पावर है ना वो तो सबसे बेस्ट पावर रहेगा. द सेकंड पावर इज अ वुमन पावर. ये देश में 10 साल पहले सिर्फ 4% वर्किंग वुमन थी, आज का डेटा है 14%. ग्लोबल एवरेज इज 23%. चाइना वर्किंग वुमन 54%. इंडिया आज कहां पे है? 14% पे. आने वाले टाइम में, आने वाला पल मीन्स विद इन 3-5 years, ये जो 14% वाला जो एवरेज है ना इंडिया का, वो बहुत जल्दी 22-23% ग्लोबल एवरेज को टच करेगा. सी बेनिफिट क्या होगा उससे, कि बीते हुए कल में है. आज से 20 साल पहले देश कैसा था, कि एक बंदा कमाने वाला, हस्बैंड कमाने वाला, बीवी और 3-4 बच्चे, डिपेंडेबल लोग ज्यादा थे, घर में सरप्लस मनी नहीं रहता था. आज क्या हो गया, हस्बैंड वाइफ बोथ अर्निंग, पैसा डबल हो गया, इनकम डबल हो गई, एंड लड़का या लड़का अभी एक या दो पर ही है. दिस इज द ह्यूज बेनिफिट व्हेन इट कम्स टू अ कंजम्पशन. अभी वुमन, जैसे मैंने यूथ का एग्जांपल दिया था कि उसके पास सैलरी आएगा तो नेक्स्ट डे हीरो होंडा बाइक लेने पक्का जाएगा. वुमन के बारे में कभी ऐसा क्वेश्चन पूछना ही नहीं होता है, उनके पास जैसे ही पैसा आएगा तो पक्का वो लोग कहाँ जाएंगे, तनिष्क. हाँ, कुछ पूछना ही नहीं है, वो तो डिबेट, कोई डिबेट ही नहीं है. तो ठीक है, ये भी स्पेंडिंग पे चले गए. सर तीसरा इकोनॉमी है इंडिया का, एंड दैट इज अ रूरल इकोनॉमी. गांव में बहुत पैसा आ रहा है. और क्यों पैसा आ रहा है, मैं तो लिटरली ट्रैवल करता हूं, जहां जहां देख रहा हूं इज माइंड ब्लोइंग. जो टायर 3 टायर 4, सी मुंबई पुणे बेंगलोर दिल्ली में पैसा नहीं है सर, वो सब वो क्रेडिट कार्ड वाला पैसा है. रियल पैसा चाहिए ना तो आपको गांव में जाना पड़ेगा. और क्यों बन चुका है गांव में पैसा, बहुत सारे जगह पे गवर्नमेंट, सेमी गवर्नमेंट, आपकी कॉरपोरेट्स, रेलवेज, नेशनल हाईवेज अथॉरिटी ने बहुत जगह पे लैंड एक्विजिशन किया है. गांव में बहुत पैसा आ चुका है. नाउ माय थर्ड क्वेश्चन, लेट से गांव में किसी ने 50 साल पुराना अपना जमीन बेच दिया, 50 साल पुराना जमीन बेच दिया, उसके पास पैसा आता है. नेक्स्ट डे मॉर्निंग वो पुणे के एडवाइजर के पास जाएगा हमारा, कि साहब हमारा 1 करोड़ का इन्वेस्टिंग प्लानिंग करो, या नेक्स्ट डे मॉर्निंग वो महिंद्रा एंड महिंद्रा स्कॉर्पियो लेने जाएगा. कहां जाएगा सर? 100% वो महिंद्रा एंड महिंद्रा स्कॉर्पियो लेने जाएगा. यानी अभी एक्चुअल सीन समझ लेना कि इंडिया में 3 पावर चल रहा है, यूथ पावर, वुमन पावर और रूलर पावर. और तीसरी चीज समझना साहब, इंडिया सिर्फ इकोनॉमिकल चेंज नहीं हो रहा है, फर्स्ट टाइम इन हिस्ट्री ऑफ इंडिया ये देश की सोच बदल रही है. ये देश में 20 साल पहले क्या था, घर का जो मेन बंदा था ना, जनरली वो फादर ही रहते थे, उनकी जो ओपिनियन थी ना, दैट वॉज अ फाइनल ओपिनियन. अगर उन्होंने बोल दिया ये करना है तो एवरीवन हैज टू फॉलो, क्योंकि फादर ने बोल दिया. आज पहली बार सर वो साथ में वुमन का ओपिनियन भी ऐड हुआ है. और सबसे बड़ी बात, अगर आपको चेक करना है तो संडे इवनिंग चेक करना सर, संडे इवनिंग आपको कहां पे डिनर करने जाना है वो आजकल हमारी 8 साल की बेटी डिसाइड करती है कि आज सब लोग पिज्जा खाने जाएंगे, और सबको वो फॉलो करना भी पड़ता है. ओपिनियंस मैटर. यूथ और वुमन का जहां पे ओपिनियन बढ़ेगा ना सर, वो देश की इकोनॉमी को एक बहुत बड़ा फायदा होगा. क्यों फायदा होगा, चलो अभी पैटर्न समझ लेना. पहले क्या था, 20 साल पहले वो जनरली, उसको मैं बोलता हूं कि मेरे फादर की इकोनॉमी. मेरे फादर एक ही चीज समझाते थे, बेटा पहले पैसा कमाओ, फिर रिटायरमेंट की प्लानिंग करो, और जो बचता है वो खर्चा करना. उसके बाद मेरा वाला जमाना है 2005 से 2015, मेरी लाइफस्टाइल है पहले पैसा कमाओ फिर खर्चा करो, और जो भी बचेगा उसका सेविंग इन्वेस्टमेंट करो. दिस इकोनॉमी इज पॉपुलर एज ए स्पेंडिंग इकोनॉमी. आने वाला कल 2015 से 25 मेरे लड़के का इकोनॉमी, वो 19 साल का है, उनकी लाइफ क्या है, पहले खर्चा करो फिर कुछ कमाने की सोचेंगे, और कुछ समझ में आया सीखेंगे.
See, आज के यूथ को ऐसा है कि वो पैसा तो कमा ही लेंगे, उनको लाइफ में वो प्रॉब्लम ही नहीं लग रहा है. हो क्या गया इससे सर कि आज तक इंडियन जो सेविंग इकोनॉमी के लिए पॉपुलर था वो स्पेंडिंग इकोनॉमी के लिए पॉपुलर हो गया. बाय द वे मेरे प्रेजेंटेशन में एक चीज ध्यान में रखना, ये क्वेश्चन मुझे मत पूछना कि ये सब इंडिया इंडिविजुअल के लिए अच्छा है कि बुरा है. वो चीज मुझे मालूम नहीं है, ये देश के लिए बहुत अच्छी है. इंडिविजुअल के लिए योर चॉइस कि आपके पास एडवाइजर कैसा है, वही आपको हेल्प कर पाएगा. दैट इज कॉल्ड मनी मैनेजमेंट कंसेप्ट. हो क्या गया अभी, ये जो सेविंग इकोनॉमी और स्पेंडिंग इकोनॉमी हो गई, नाउ दिस इज द रियल एग्जाम्पल के 20 साल में क्या हो गया सर आपका. लेट से 20 साल पहले गाड़ी खरीदना वो लग्जरी थी या नेसेसिटी, सर आज क्या है. सर आज तो आप किसी को बोल भी नहीं सकते हो मैंने गाड़ी खरीदा. हाँ ऐसा कुछ बोल सकते हो कि मेरे घर में दूसरा गाड़ी आए या तीसरा गाड़ी, ऐसा बोल सकते हो. ओके 10 साल पहले फ्लाइट में घूमना नेसेसिटी था या लग्जरी था, सर आज वो पूरा नेसेसिटी में कन्वर्ट हो चुका है. मतलब क्या हुआ कि जो सेविंग इकोनॉमी थी ना वो अभी पॉपुलर हो गई ऐसे कंज्यूमर स्पेंडिंग इकोनॉमी, और वर्ल्ड का सबसे फास्टेस्ट ग्रोइंग कंज्यूमर मार्केट आज इंडिया बन चुका है. और उसका क्लास एग्जाम्पल दे देता हूं सर, जब भी हम लोग मोदी साहब को विदेश में घूमते हुए देखते हैं और वहां का सबसे बड़ा लीडर उनको ऐसे गले लगाता है ना, वी फील प्राउड. हम लोग ट्विटर पे या तो टीवी पर या तो सोशल मीडिया में कहीं ये पिक्चर देखते हैं कि मोदी साहब को गले लगाए, हम बहुत खुश होते हैं कि देखो हमारे साहब को गले लगाए. सर ऑफकोर्स साहब की पर्सनालिटी है, एक उनकी एक स्टाइल है, उनको गले लगाना ही पड़ेगा. बट आज के बाद जब भी ये पिक्चर देखो मेरी एक बात याद रखना कि सामने वाला जो वर्ल्ड का लीडर मोदी साहब को जो गले लगाता है वो सिर्फ 15% मोदी साहब को गले लगाता है और 90% वो इंडियन कंज्यूमर मार्केट को गले लगा रहा है. सर उनको मालूम है कि मेरे देश में जो माल बन रहा है वो खाने वाले कौन है, इंडियन. सर अभी इंडिया कहां आ चुका है कि आज से 20 साल पहले इंडियन को पूछते थे कि आप पैसा क्यों कमा रहे हो, उनका एक ही आंसर था रोटी कपड़ा और मकान, लाइफ खत्म, बेसिक नीड. वहां से हम लोग अभी कहां आ गए, लाइफस्टाइल के ऊपर. आज से 10 साल में अभी क्या चेंज हो गया, रोटी कपड़ा मकान और उसमें गाड़ी ऐड हो गई. अभी गाड़ी कंपलसरी हो गई कि भाई ये तो बेसिक नीड है, रोटी कपड़ा और मकान. आज के पुणे वाले को पूछते हो कि आपकी स्टाइल क्या है तो बोलते हैं हाँ पक्का हमारा रोटी कपड़ा मकान ही है, बट हमें डोमिनोज की रोटी चाहिए, एलेंस वाली के कपड़े चाहिए, मकान चाहिए, उसमें थोड़ा स्विमिंग पूल होना चाहिए, हेल्थ क्लब होना चाहिए, और गाड़ी भी थोड़ी 10-15-20 लाख वाली चाहिए, वैगन आर तो बहुत घुमा लिया. सर एवरीथिंग, उसका क्लास एग्जांपल देता हूं, आपको लगेगा कि लाइफस्टाइल से और इंफ्रास्ट्रक्चर जीडीपी मार्केट ये चार चीज साथ में चलेगी सर आपकी. अगले 10-15 साल पैसा लगा के बैठे रहो सर आराम से और सिर्फ आपकी सराउंडेड पैटर्न को देखते जाओ, दिस इज कॉल्ड ह्यूमन बिहेवियर. आपके सामने जो चल रहा है ना वही बाजार को रिफ्लेक्ट करेगा. सेंसेक्स देखने की जरूरत नहीं है, आपको कुछ सीखने की जरूरत नहीं है. अच्छा फंड में आपका फंड मैनेजर होना चाहिए और उससे भी अच्छा आपका एडवाइजर होना चाहिए. पर्सनली मुझे लग रहा है कि अगले 15 साल में कौन सा फंड खरीदोगे दैट इज नॉट ए इंपॉर्टेंट थिंग, आपका एडवाइजर कौन है ना दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. क्योंकि डे बाय डे बहुत सारी नई नई स्कीमें आ रही है और जब भी स्कीम आती है ना देन यू हैव टू फोकस ऑन योर, जैसे महिंद्रा एंड महिंद्रा साहब ने अच्छा सा एक्सप्लेन किया था कि एवरीथिंग डिपेंड्स ऑन योर गोल, आपके गोल्स क्या है उसके ऊपर काम करना. सो फर्स्ट इज अ लाइफस्टाइल. लाइफस्टाइल अभी तो बन गई, उससे इंपैक्ट क्या आ गया कि आज से 6 साल पहले इंडिया में हर महीने 50-60 हजार गाड़ी बिकती थी, आज ये फिगर आ चुकी है 3 लाख पर मंथ. बाय 2025 डेटा ऐसा दिखा रहा है कि हर महीने 10 लाख गाड़ी बिकेगी आपकी. कितनी, 10 लाख, आज जो 3 लाख बिक रही है. टू व्हीलर सेगमेंट आज 14-15 लाख पर है, उसके फिगर तो ऐसे आ रहे हैं कि वो तो करोड़ों में कन्वर्ट हो जाएंगे. सर प्रॉब्लम क्या अभी आने वाला है कि ड्यू टू दिस लाइफस्टाइल इंडिया में अभी एक सबसे बड़ा चैलेंज आ चुका है, दैट इज अ इंफ्रास्ट्रक्चर ग्रोथ. ये गवर्नमेंट या तो आने वाली कोई भी गवर्नमेंट को एक ही चीज करनी पड़ेगी, दैट इज अ इंफ्रास्ट्रक्चर ग्रोथ. आजकल तो प्रॉब्लम क्या हो गया है, मुंबई में अगर आप ट्रैवल करते थे तो पहले पिछले 20 साल में ऐसी सब बात चलती थी कि आज अंधेरी में ट्रैफिक जाम है, बोरीवली में ट्रैफिक जाम है, थाना नाका पर ट्रैफिक जाम है. आज नया जमाने की नई बात आ गई है, आज मुंबई में बात चलती है कि रनवे 2 ब्लॉक है, रनवे 1 में आपका 15 नंबर पर चल रहा है. कौन कहां पे ट्रैफिक आ गया अभी, एयरपोर्ट पे. सर मुंबई का सबसे बड़ा रिस्क क्या है,
वहां पे एक तो है ना टेंशन क्या रहती है टाइम सर अगर पहुंचना है कनेक्टेड फ्लाइट लेना है तो आपको लगता है यार ये टाइम सर पहुंच जाए अच्छा है क्योंकि जैसे ही बॉम्बे पहुंचते हो ना फिर पायलट की अनाउंसमेंट आती है कि अभी नीचे जगह नहीं है तो रनवे अभी खाली नहीं मिल रहा है 15-20 मिनट आपको घूमना पड़ेगा। ये क्लासिक एग्जाम्पल देता हूँ ये लाइफस्टाइल की और इंफ्रास्ट्रक्चर का क्या प्रॉब्लम आ गया। लास्ट संडे मेरा इवेंट था आसाम गुवाहाटी में वो खत्म करके निकला मैं बोला संडे मॉर्निंग है गुवाहाटी जैसे एयरपोर्ट पर क्या होगा। सर जब अंदर एंटर हुए ने तो बाहर तक क्यू था बाहर एयरपोर्ट तक। मैं बोला ये सर ये क्यू कौन सा है बोले सिक्योरिटी चेकअप वाला लाइन यहां तक आ गया। मैंने वो बंदे को पूछा कि साहब ये क्या है बोले सर इतना सारे पैसेंजर बढ़ चुके हैं और जो पुराने स्टाइल से जो 3 सिक्योरिटी चेकअप है ना आज भी वही है। सर एज पर अभी रिसेंट डेटा लास्ट ईयर दिल्ली एयरपोर्ट पर 5 करोड़ ट्रैवलर्स ऑलरेडी ट्रैवल कर चुके हैं। सर ये देश में अभी इश्यू क्या आ गया है इंफ्रास्ट्रक्चर। और बाय द वे लोग दो ही क्वेश्चन मुझे पूछते हैं कि कब म्यूचुअल फंड में पैसा डालना चाहिए और कब निकालना चाहिए इसका आंसर भी मैं दे दूंगा। जब तक आप ये देश में परेशान रहोगे ना तब तक पैसे डालते जाओ। जहां जहां ट्रैफिक मिले ना समझना है देश आगे बढ़ रहा है। लेट से अभी मैं नागपुर में था तो मैंने टैक्सी वाले को पूछा भाई ये इतना लंबा चौड़ा रास्ता क्यों पकड़ा अभी बोले सर अभी मेट्रो का काम चालू हुआ है। इंडिया के 14 सेंटर पर आज मेट्रो के काम स्टार्ट हुआ है। पेरिस कौन जाके आया पेरिस सर पेरिस इज फेमस फॉर द मेट्रो। सर उसके मेट्रो जाओगे ना इट इज कंप्लीट अंडरग्राउंड पूरा पुणे जितना है ना उससे डबल तो उसका उनका मेट्रो होगा। वहां जाके उनको पूछते सर आपका मेट्रो कब बना था तो उनका रिप्लाई आ रहा है 1905 में आज से 100 साल पहले। और नागपुर में आज टैक्सी ड्राइवर क्या बोल रहा है हमारे यहां अभी मेट्रो का काम। सर उनके वहां जो 100 साल पहले बन गया ना वही ये देश की परेशानी है और मेरे यहां अभी मेट्रो बनना चालू हुआ ना वही ये देश की अपॉर्चुनिटी है समझ लेना। जो दिन आपको परेशानी मैं तो जहां ट्रैवल करता हूं ना सर और परेशानी मिली ना मैं वो दिन आके म्यूचुअल फंड में और पैसा डाल देता हूं। हाँ ट्रैफिक जाम है ना तो कुछ करना पड़ेगा फ्लाईओवर बन रहा है आपके नए एयरपोर्ट बन रहे हैं आपके मेट्रो बन रहे हैं। और कब बेचना चाहिए म्यूचुअल फंड वो भी डेटा देता हूं कि जो दिन आप पुणे एयरपोर्ट पर उतरो और धीरे से आप किसी को पूछो कि मुझे शिवाजी नगर जाना है और वहां का बंदा आपको बताए कि सर कुछ मत करो एस्केलेटर पे चले जाओ 4th फ्लोर बेसमेंट में जाओ वहां पे एक मोनोरेल खड़ी है वो मोनोरेल आपको इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर लेके जाएगी वहां से मेट्रो में बैठोगे तो डायरेक्ट डक्केन कॉलेज के ऑडिटोरियम में निकलोगे जब ऐसी बात सुनाई देने तब बेच देना सब कुछ। कितना साल लगने वाला है उसमें सर ये सब कुछ हो जाएगा 10 साल में सब कुछ हो जाएगा। आपका इंफ्रास्ट्रक्चर अभी हो क्या गया कंज्यूमर स्पेंडिंग अप गवर्नमेंट स्पेंडिंग अप इंटरेस्ट रेट डाउन सर ये सोने पे सुहागा है। ये 3 चीज का कॉम्बिनेशन कर लेना आप पूरे वर्ल्ड की कोई भी कंट्री लिखो और बाद में लिखो कंज्यूमर स्पेंडिंग अप गवर्नमेंट स्पेंडिंग अप इंटरेस्ट रेट डाउन सर ये देश सिर्फ अकेला ही है पूरे वर्ल्ड में। यूरोप में जाओ अमेरिका में जाओ इवन चाइना में कंज्यूमर स्पेंडिंग है बट दे आर फेसिंग अ नेगेटिव प्रॉब्लम। अभी गवर्नमेंट स्पेंडिंग बहुत सारी चीज बन चुकी है होगा क्या सर फाइनली आपकी जीडीपी पर इंपैक्ट करेगा। आज एवरेज हमारी जीडीपी चल रही है दैट इज अ $2 trillion इंडियन रूपी में मुझे थोड़ा एग्जांपल से समझाना है तकरीबन आपका 140 लाख करोड़ का जीडीपी है। सर एस पर डेटा ये चीज दिखा रही है कि अगले 10 साल में 2025 तक आपका ये जीडीपी डबल हो जाएगा यानी पिछले 60 साल में जो देश में हुआ है वो अगले 10 साल में होने वाला है। दिस इज द रियल अपॉर्चुनिटी। और आपकी जो जीडीपी है वो आपके मार्केट कैप के साथ ऑलवेज आपके लिंक रहती है दैट इज इंपैक्ट ऑन योर इक्विटी म्यूचुअल फंड ऑल्सो। एक इजी वे में मैं आपको समझा देता हूं कि देश में कौन सी अपॉर्चुनिटी। आई थिंक दिस इज द बेस्ट स्लाइड हमने बनाया कि इंडिया में 127 करोड़ बाय द वे इंडिया आज भी अमीर कंट्री में नहीं है सर वी आर इन टू पुअर कैटेगरी। इंडिया का डेटा देखने जाओगे पर कैपिटल जीडीपी तो बहुत कम है हम लोग तो आज भी बहुत पाकिस्तान बांग्लादेश के साथ चलते होंगे इतने हम लोग पिछड़े हुए में आते हैं। बट दिस इज द इंडिया 127 करोड़ का देश आदमी चल चल के थक जाता है लाइफ में सोच बनाता है कि एक बार पहली बार क्या खरीदूं साइकिल खरीद लेता हूं 2000 की साइकिल खरीदता है। जैसे ही साइकिल आ गई वो क्या खरीदता है कि भाई लाइफ में एक बाइक तो होनी चाहिए बाइक खरीद लिया और आगे बढ़ गया क्या लाइफ की ख्वाहिश क्या अभी बोले एक मारुति खरीद लेता हूं उसके बाद बड़ी एक गाड़ी खरीदता हूं। बड़ी गाड़ी खरीदने के बाद आदमी क्या सोचता है आजकल सर आज पुणे तो इसके लिए बहुत फेमस है कि बहुत बड़ी गाड़ी आ जाती है ना उसके बाद वापिस आदमी क्या लेता है
सर ये देश कितना बदला है वो समझ लेना कि 2000 का साइकिल जिंदगी में पहली बार लेता है और इसकी एंड जो आती है वो 1.5 लाख की साइकिल से आती है बाय द वे। और एक चीज ध्यान में रखना सर कि 127 करोड़ का ये सर्कल अभी तो शुरू हुआ है सर, बहुत गिने चुने लोगों ने सर्कल खत्म किया है, ये सबका ये चक्कर खत्म होगा। लोग नहीं बोलते जनरली, आज वो भगवान वाला दिन है ना तो ऐसी सब चीज बहुत याद आती है। हम लोग मंदिर में जाते हैं ना तो भगवान को क्या पूछते हैं, कभी ऐसा नहीं बोलते कि भगवान पैसा देना, धंधा बढ़ा, ऐसा नहीं बोलते। हम लोग जाके ऐसे खड़े रहते हैं और बोलते हैं भगवान सुख शांति और समृद्धि देना। सर ये जो समृद्धि वर्धन है वो इंडिया देखने वाला है, लिख के रखना सर। अगले 10 साल इतना डिसिप्लिन से आपको पैसा रखो ने कि ये अपॉर्चुनिटी बाय द वे होगा क्या, अभी ये देश में धंधा करने की अपॉर्चुनिटी बढ़ चुकी है। और क्लासिक एग्जांपल है ना आपका पुणे में, आई थिंक डिकैथलॉन आपका शोरूम आ गया होगा साइकिल वाला, सर वो फ्रांस का सबसे बड़ा कंपनी है, पूरे इंडिया में स्टोर खोल के बैठ गया है क्योंकि उनको मालूम है कि इंडिया में अभी पेटेंट बदलना। सर अमेजिंग डेटा क्या मालूम है, अमेरिकन को मालूम है कि अगले 10 साल में जो पैसा बनने वाला है वो इंडिया से बनने वाला है, यूरोपियन को मालूम है कि रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट डबल डिजिट चाहिए इंडिया में जाओ, जापान को मालूम है कि डबल डिजिट इन्वेस्ट रिटर्न चाहिए इंडिया में जाओ, गल्फ वाले को मालूम है कि रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट चाहिए इंडिया में जाओ, इवन चाइनीज इन्वेस्टर अभी बोल रहे हैं कि अगर रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट अच्छा चाहिए तो कहां जाओ, इंडिया जाओ। सिर्फ पूना के डक्कन कॉलेज ऑडिटोरियम में जो 300 लोग बैठे हैं उनको थोड़ा डाउट है कि इंडिया चलेगा कि नहीं चलेगा, बाकी पूरे वर्ल्ड को मालूम है कि कौन सा देश चलने वाला है इंडिया। या भी एक ही काम कर सकते हो, धंधा करो सर, धंधा करो, ये दिस इज द ओनली मंत्र लेट से कि आपको धंधा करना है। दिस इज माय डेटा कि कौन देश चलने वाला है, इसे क्लासिक पैटर्न पर हमारा देश आ चुका है, ये इंपैक्ट करेगा आपकी मार्केट कैप को। हाँ कितने लोग SIP कर रहे हैं बाय द वे, बहुत खुश मत होना, हाँ हाथ तो खड़ा किया, मुझे मालूम है कि आप लोगों ने SIP एक गुड हैबिट, बट ये छोटा छोटा SIP करके देश वाले लोग बैठे और उनको लगता है मैं अमीर बन जाऊंगा, नहीं बनोगे सर, ये अपॉर्चुनिटी है। और क्यों, अभी रिसेंटली मैं मुंबई में था, ऐसे ही साहब ने ऐसे SIP पूछते ना तो लोगों को ऐसा प्राउड मैटर लगता है कि मेरे लिए कोई प्राउड वाला बात है तो हाथ जल्दी खड़ा कर लेते। सर मैंने एक साहब को खड़ा किया कि सर विथ ड्यू रिस्पेक्ट आपका कितना SIP चल रहा है, बोले 20,000 रुपये का, मैं बोला बहुत बड़ी बात है। फिर धीरे से पूछा आपने अभी कुछ नया खरीदा है, बोले हाँ 6 महीने पहले गाड़ी खरीदा था। मैंने बोला उसका हफ्ता कितना आ रहा है, बोले 40,000 रुपया। हफ्ता कितना आ रहा है, EMI। बाय द वे हमारे पूरे एसोसिएशन को मिलके SIP के सेमिनार करने पड़ते देश में, और EMI के कितने सेमिनार में आप लोग गए हो सर, पूरा इंडिया EMI के लिए, 40,000 का EMI चल रहा है, 20,000 का SIP चल रहा है और जोर से हाथ खड़ा करता है कि मेरा पैसा बनेगा। सर आपका पैसा नहीं बनेगा, वो EMI वाली कंपनी का बहुत पैसा बनेगा। माय मैसेज इज सेंसेक्स को मत देखो, सेंसेक्स से समझोगे नहीं सर, जो फंड मैनेजर होता है ना उनकी रूल क्या होती है, दिस इज द एक्चुअल डेटा, वो लोग सेंसेक्स मैंने 3 साल यहां पे रखा है कि 20,000 आपका 21,000 बहुत पॉपुलर था, कितने लोग थे बाय द वे 2008 में, ओके आर पावर के इन्वेस्टर इतने ही थे, दोनों सेम ही क्वेश्चन है ना, यानी सर ये आप समझ लेना कि आपका जो GDP है वो 50 लाख करोड़ था, आज वो आ चुका है 140 लाख करोड़, दिस इज द एवरेज डेटा। सबसे बड़ी जो अपॉर्चुनिटी है दिस इज द मार्केट कैप। जो फंड मैनेजर होता है ना वो एक ही चीज सोचता है कि कौन से बिजनेस में पैसा डालो। चलो आज आप मारुति का ही सुबह से डिस्कशन चल रहा है तो मारुति की आज बात कर लेते हैं। इंडिया में जो आदमी 2-व्हीलर पर घूमता है उनकी लाइफ की ख्वाहिश क्या है, 4-व्हीलर लेना। यहां पे कितने लोगों के पास 4-व्हीलर है, इवन कैश में खरीदा हो वो भी हाथ खड़ा करो चलेगा। सर प्रॉब्लम क्या हुआ है ना कि 8 नवंबर के बाद ये देश थोड़ा वापस बदल गया है, बोले अभी रोकड़ा में लिया है कैसे हाथ खड़ा करूंगा। मेरे फादर ऑलवेज मुझे समझा देते बेटा 1947 के पहले देश ऐसा था, मैं मेरे लड़के को समझाता हूं बेटा 8 नवंबर से पहले देश ऐसा था। हाँ और जो हिसाब से मोदी साहब जीत रहे हैं तो 2-4 डेट तो पक्का याद रखना पड़ेगा अभी और भी। सो माय मैसेज इज कि होगा क्या सर, जब भी फंड मैनेजर क्या सोचता है कि कौन सा बिजनेस चलेगा। ओके यहां पे सब लोगों ने हाथ तो खड़ा किया कि मेरे पास 4-व्हीलर है, कितने लोगों के पास ऑटोमेटेड कार है विदाउट गियर, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12। सर गाड़ी सबके पास है। माय मैसेज टू ऑल ऑफ यू, अगर पुणे एसोसिएशन वाले 2020 में वापिस इवेंट करे
और मुझे अगर बुलाए अच्छा लगे वो लोग, क्योंकि बहुत एग्जाम रखते हैं, अगर उसमें मैं पास हो जाता हूँ तो अगर मुझे 2020 में वापिस यहाँ पे बुलाते मैं क्वेश्चन पूछूंगा कि कितने लोगों के पास ऑटोमेटेड कार है। सर आज जितने लोगों के पास गियर वाली गाड़ी है वो सबके पास 2020 में क्या आएगा? ऑटोमेटेड। अभी एक्चुअल इंडिया का सीन क्या बनेगा? जो बंदा टू व्हीलर घुमाता है वो लाइफ में पहली बार फोर व्हीलर गियर वाला लेगा, और जिसके पास गियर वाली गाड़ी है वो लाइफ में पहली बार ऑटोमेटेड कार लेगा, और दूसरा बंदा पुणे में पूछ रहा है कि मार्केट चलेगा कि नहीं चलेगा। सर फंड मैनेजर को लगता है कि चलो भाई ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज अच्छी है, उसमें से कोई अच्छा, सी फंड मैनेजर ऑलवेज फोकसिंग ऑन बाइंग अ बिजनेसेस। हम लोग जब स्टॉक मार्केट में जाते हैं ना तब स्टॉक खरीदते, टिप लेते, वो लोग कभी टिप पर नहीं जाते, दे आर फोकसिंग ऑन अ बिजनेसेस। उनके पास एक अच्छी चीज होती है ईआईसी फॉर्मूला। ईआईसी फॉर्मूला क्या होता है? फर्स्ट दे आर फोकसिंग ऑन ई फॉर इकोनॉमी। बोले अभी ये इकोनॉमी है कंज्यूमर स्पेंडिंग गवर्नमेंट स्पेंडिंग वाली, उसमें वो आई पर चले जाते कि इसमें कौन सी इंडस्ट्रीज चलेगी और वो इंडस्ट्रीज में कौन सा कंपनी चलेगा, वहां पे पैसा डाल देंगे। दूसरा इंडियंस का प्रॉब्लम क्या है? लेट्स से कि मारुति एक एग्जांपल, बाय द वे मेरा डिस्क्लेमर ये है कि मेरे प्रेजेंटेशन में मैं कोई कंपनी या कोई सेक्टर का नाम लेता हूं तो दिस इज नॉट टिप फ्रॉम माय साइड और एनी ऑफ आवर एसेट मैनेजमेंट कंपनी जो ये आज की प्रोग्राम को रिप्रेजेंट कर रही है। सी ये मेरा डिस्क्लेमर है, सिर्फ मैं आपको एग्जाम्पल देने जा रहा हूँ। सी होगा क्या सर कि अगर लेट से मैं इन्वेस्टर को बोलता हूँ कि मारुति अच्छी कंपनी है तो इन्वेस्टर एक ही चीज पूछता है कि प्राइस क्या चल रहा है। मैं उनको बताता हूँ कि 6000 रुपया चलता है। जैसे ही 6000 रुपया बोला सामने एक ही चीज आ रही है कि इधर से तो बहुत महंगा सर है, सुजलोन जैसा कुछ नहीं है 15-16 वाला। इंडियन को लगता है कि 15-16 वाला सर अच्छा, 6000 सर वाला नहीं। सर फंड मैनेजर कभी भी स्टॉक प्राइस नहीं देखता है, ऑलवेज वो लोग मार्केट कैप देखते हैं। मार्केट कैप क्या होता है कि मार्केट कैप लेट से मारुति के जितने भी शेयर्स बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पर लिस्टेड है मल्टीप्लाई बाय टुडेज क्लोजिंग रेट, दैट इज अ मार्केट कैप ऑफ अ पर्टिकुलर कंपनी। लेट से आज मारुति का मार्केट कैप होगा तकरीबन 1,80,000 करोड़। यानी इसका इजी लैंग्वेज में समझना है तो मारुति का पूरा वैल्यूएशन होता है 1,80,000 करोड़ पूरा कंपनी का। फंड मैनेजर सोचता है कि अगर इंडिया का नंबर वन कंपनी 1,80,000 करोड़ में भी मिल रहा है ना तो लेना चाहिए। व्हेन इट कम्स टू रिटेल इन्वेस्टर हम लोग सोचते हैं 6000 वाला नहीं लेना चाहिए। दिस इज द ओनली डिफरेंस। ऐसे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में जितनी भी कंपनी है वो सबको मिला लो तो उनका आज मार्केट कैप बन रहा है 115 लाख करोड़ का। बाय द वे 115 लाख करोड़ में एक और डेटा दे देता हूं कि वाई म्यूचुअल फंड इज द अपॉर्चुनिटी इक्विटी म्यूचुअल फंड। उसमें से 54% ओन बाय प्रमोटर, 22% ओन बाय FIIs फॉरेन इन्वेस्टर्स, 6% ओन बाय म्यूचुअल फंड कंपनीज, 7.5% ओन बाय इंश्योरेंस कंपनी। सर इंडियन के पास कितना है? हमारे पास 15%। और सबसे ज्यादा बाजार का टेंशन कौन लेता है? ये 15% वाला। बाजार क्या होगा, कब बेच दू, कब बेच दू, बस एक ही चीज चलती है। वो 22% वाला टेंशन में नहीं है FII, प्रमोटर 54% वाला टेंशन में नहीं है, टेंशन में हम लोग है। सर माय मैसेज इज कि ये 115 लाख करोड़ ये इजी वे में समझना है ना तो आई थिंक अगले 10 साल में सर SIP बड़ी करो, 50,000, 1,00,000, 5,00,000, 10,00,000 का SIP करो सर, मंथली SIP करो, सोच बढ़ाओ सोच। और दिस इज द एक्चुअल एग्जाम्पल कि आज जो आप 115 लाख करोड़ का मार्केट कैप देख रहे हो सर, आज 100 लाख करोड़ का था वो 2015 में, 10 साल पहले यहाँ पे काफी लोग बाजार वाले यहाँ पे है तब आपका मार्केट कैप क्या 30 लाख करोड़। 1995 20 साल पहले आपका मार्केट कैप कितना था? 3 लाख करोड़। बाय द वे इसमें काफी कुछ पब्लिक इश्यूज भी आए हैं बट दीज आर द क्लासिक एग्जांपल व्हाई म्यूचुअल फंड। HDFC बैंक वन ऑफ द बेस्ट एग्जांपल। जब ये कंपनी आई थी तब इसका मार्केट कैप था 1,000 करोड़, आज इसका मार्केट कैप बनने जा रहा है 3,60,000 करोड़। 1,000 करोड़ की कंपनी 3,60,000 करोड़ की कंपनी आज बन चुकी है। काफी बार क्या होता है सर, मैं ऐसे सब एग्जांपल लेता हूं ना मारुति HDFC का, तो काफी इन्वेस्टर कंप्लेन करते हैं कि हमारी कोई कंपनी का तो आप एग्जांपल ही नहीं ले रहे हो। ठीक है आरकॉम का लेते, चलो रिलायंस कम्युनिकेशन, हाँ वो एग्जाम्पल सबका आना चाहिए ना, सिर्फ हमारा है ऐसा थोड़ा चले। अलग से रिलायंस कम्युनिकेशन 2,00,000 करोड़ का मार्केट कैप था 2008 में, आज वो मार्केट कैप कितना पर है? 9,000 करोड़। यानी जिसने भी पैसा लगाया उसका 90% कैपिटल वाइप ऑफ हो चुका है।
That's why you have to go with a mutual fund. कि उसमें कभी भी कोई कंपनी का प्लस माइनस होगा ना आपकी लाइफ टेंशन फ्री रहेगी. अगर एक कंपनी नहीं भी चली तो दूसरी कंपनी चलेगी. That's why mutual fund route is the one of the best route to capture this opportunity. और by the way, अगर आपका GDP अगले 10 साल में डबल होने वाला है ना तो मिनिमम आपका मार्केट कैप यहां से डबल मिल जाएगा सर. मिनिमम यानी समझ के रखना आपके क्या रिटर्न्स बैठने वाले हैं. हाँ ना ये सबसे बेस्ट चीज है सर. लेट से आपने डिसाइड किया कि कोई एक धंधा करना है, कोई एक बहुत बड़ी कंपनी डाल देनी है कि देश में अपॉर्चुनिटी है, 10 साल में कोई भी धंधा चलेगा. आपने एक कंपनी डाल दिया. कोई भी बंदा कंपनी डालता है उसको चाहिए क्या? पैसा चाहिए. सबसे पहले कैपिटल चाहिए. कंपनी वाला आपको बोलता है कि साहब आप मुझे 15 लाख दे दो, मैं आपको कोई फिक्स रिटर्न दे दूंगा. मैं कमाया नहीं कमाया लाइफ में टेंशन नहीं, आपको कोई फिक्स रिटर्न दे दूंगा. और दूसरा कंपनी वाला एक ऑप्शन रखता है कि एक काम करो, फिक्स रिटर्न नहीं चलेगा, मैं आपको मेरी जो प्रॉफिट शेयरिंग है ना उसमें थोड़ा प्रॉफिट शेयरिंग दूंगा. लॉस आएगा तो आपको लॉस बेयर करना पड़ेगा, प्रॉफिट चाहिए तो प्रॉफिट में जाना चाहिए. एक ही कंपनी दो चीज से आपके सामने आती है, चॉइस इज योर्स. अगर आपने पैसा रखना है कि नहीं मुझे टेंशन नहीं चाहिए, तो आप म्यूचुअल फंड में एक फंड होता है उसको बोलते हैं डेट म्यूचुअल फंड. और आप बोलते हो नहीं वो कंपनी का धंधे में मुझे हिस्सेदारी चाहिए, तो आप कौन सा फंड ले सकते हो? इक्विटी म्यूचुअल फंड. लाइफ को क्लियर कर दो सर. सेविंग भी है, इन्वेस्टिंग भी है. कंपनी वाले को पैसा चाहिए और पैसा आपका सबसे बेस्ट वे में प्लान रहेगा. या आइदर यू कैन लैंड योर मनी, आइदर इज द इजिएस्ट वे. थोड़ा पैसा डेट में रखो, थोड़ा पैसा आपका इक्विटी में रखो. हाँ मेरा ये सबसे जरूरी केस आ गया कि वाई पेपर एसेट. बाय द वे मुझे जो टाइम दिया गया था उससे मैं 5 मिनट अभी आगे चलने लगा हूं. अगर आप सबकी परमिशन हो तो मैं और 7 मिनट आगे चलने चाहता हूं. शुड आई? और जनरली क्या होता है सर कि मैं जब भी पुणे आता हूं ना रात को ही मुझे मेरा फ्लाइट होता है. आज पहली बार ऐसा हुआ है कि कल भी पूरे दिन पुणे में ही हो, तो ऐसे भी अकेले रह के यहाँ पे मेरे लिए कोई पहचान वाला है नहीं, तो जितना आपके साथ बैठ लिया तो मेरा तो कुछ ना कुछ एक्टिविटी रहेगा. बट सर यहाँ पे आप थोड़ा पैसा बना के जाओ, दैट इज माय पर्पस ओनली. सी व्हाई फिजिकल एसेट. सर इंडिया में फिजिकल एसेट बहुत पॉपुलर है. फिजिकल एसेट होती है इज ऑल अबाउट ए रियल एस्टेट एंड गोल्ड. उसमें ना आपका लव एंड अफेक्शन रहता है, टच एंड फील वाला वैल्यू आता है. एंड म्यूचुअल फंड इज ऑल अबाउट ए पेपर एसेट. सी फायदा क्या है, चलो एक क्लासिक एग्जांपल देता हूं. हम लोग एक दादाजी को मिलने गए थे एज ऑफ 80, और उनको जाके पूछा सर आपने विल लिखा है, वसीयतनामा लिखा है? जैसे ही हमने पूछा दूसरी मिनट में वो चेयर पे से खड़े हो गए. कहते सर आपको क्या लगता है मैं अभी जाने वाला हूं? बाय द वे इंडिया में 80 ईयर्स वाले को ऑलवेज लगता है कि अगले 30-40 साल तो मेरे लिए है, जो जाने वाले लोग है वो सिर्फ आजू बाजू वाले. 6 महीने बाद वही क्लाइंट को वापिस मिलने जाते हैं तब मालूम पड़ता है कि दादाजी तो चले गए. अभी दादाजी चले गए वो तो एक दुख था, पर उससे सबसे बड़ा दुख कौन सा हुआ कि दादाजी ने जो रियल एस्टेट खरीदा था वो दादाजी का भाई बोल रहा है मेरा, दादाजी की बीवी बोल रही है मेरा, दादाजी का लड़का बोल रहा है मेरा, दादाजी का भांजा बोल रहा है मेरा. और सर ये चीज में डाउट लगता है तो पुणे के कोई भी अच्छे एडवोकेट साहब को कल मिल लेना कि इंडिया के सिविल कोर्ट में जितने भी केसेस चलते हैं दैट इज रिलेटेड टू अ प्रॉपर्टी. सर वही म्यूचुअल फंड में आप आ जाओ, 50 लाख रुपया रख दो, 10 लाख मेरी बेटी का नॉमिनेशन, 10 लाख मेरे बच्चे का नॉमिनेशन, 10 लाख मेरे पोते का, जिसका जो नॉमिनेशन प्लान करना है. पेपर एसेट आने वाले टाइम में पेपर एसेट की वैल्यू बहुत बढ़ने वाली है. और दूसरा एक रिसेंटली आई मेट वन इन्वेस्टर, ही इन्वेस्टेड मोर देन 100 करोड़ इन म्यूचुअल फंड. नो डाउट उनका एक कंपनी बेच का था, वहां से पैसा आया था. मैंने उनको पूछ लिया कि सर आपको बाजार बहुत तेज लग रहा है क्या? तो बोले इतने तेजी की वजह से मैंने पैसा ही नहीं डाला है, मेरा ज्यादा पैसा तो सब सेविंग वाले म्यूचुअल फंड में, डेट रिलेटेड में, बहुत कम पैसा मेरा इक्विटी लिंक म्यूचुअल फंड में. तो मैंने पूछा सर क्यों आपने डाला है? बोले मैं पहले गोल्ड और रियल एस्टेट में बहुत पैसा रखता था, बट अभी मेरा लड़का है वो न्यूजीलैंड में सेटल हो गया है, मेरी लड़की लंदन में सेटल हो गई है, और ये लाइफ स्पैन में मुझे नहीं लगता है कि ये लोग वापिस आएंगे. नाउ मैनेजिंग द फिजिकल एसेट ओवर द पीरियड इज डिफिकल्ट फॉर मी व्हेन इट कम्स टू म्यूचुअल फंड इज द. By the way, मेरा एक भी क्वेश्चन है कि लेट्स से पुणे में आपका लड़का या लड़की रहता है, फर्दर स्टडी के लिए वो पुणे छोड़ के गया मुंबई या तो अमेरिका या तो कहीं पे, कितने परसेंट चांसेस है कि वो वापिस आएंगे?
कितने परसेंट चांसेस है सर? जीरो. और बाय द वे, आज से 15 साल पहले इंडियन वॉज फेमस फॉर द ज्वाइंट फैमिली, आज हम लोग फेमस है फॉर द न्यूक्लियर फैमिली. सर ऐसे माहौल में जब रहते हो तब आपको पेपर एस्पेक्ट कर, सी मैं ये क्यों समझा रहा हूं, मैं देश में देख रहा हूं कि जब रियल एस्टेट में लोग पैसा रखते हैं तो 5-10 करोड़ भी रख सकते हैं. व्हेन इट कम्स टू म्यूचुअल फंड, उन्होंने सोच बना लिया कि म्यूचुअल फंड इज ऑल अबाउट ए वन स्कीम, उसमें कितना डाल सकता हूं, 1 करोड़, 2 करोड़, 50 लाख, 5 लाख. नो सर, इज ऑल अबाउट ए पेपर एसेट. मैनेज करना आपकी लाइफ में बहुत इजी कर देगा. इवन दोज आर इन टू बिजनेसेस. कल ही में इंदौर में था, एक बिजनेसमैन ने पूछ लिया, सर आजकल बैंक वाले सबसे इजीएस्ट वे में आपके लॉन्स अगेन म्यूचुअल फंड दे देते हैं, अगर रियल एस्टेट में लेना है सो इट्स क्वाइट डिफिकल्ट. सो नाउ दिस इज द रियल इशू. फाइनली जो एक मेरे दिल से लगा हुआ स्लाइड है जो आपके साथ मुझे शेयर करना है, 90% लोग हमें एक ही चीज बोलते हैं कि यार हितेश ये म्यूचुअल फंड इतना अच्छा है, ये देश में इतनी अपॉर्चुनिटी है, तो फिर आप वो नीचे लाइन क्यों लिखते हो? तो ये रिस्क वाला है कि आपको एक अच्छा सा एक डेटा आपके साथ शेयर कर लेता हूं कि रिस्क क्या कहां कहां होता है. जितनी भी एसेट क्लास है, एक्चुअली हमने फिनेंशियल सर्विसेज में सीखा है कि आप कहीं पे भी पैसा रखोगे आपके साथ कुछ ना कुछ तो रिस्क लगने ही वाला है. नाउ दीज आर द एक्चुअल डेटा, दिस इज द क्लासिक इंफॉर्मेशन फॉर ऑल ऑफ यू. सर आप कोई भी एसेट क्लास में रखोगे ना आपके साथ रिस्क है. लेट्स से आपने कैश रखा था, कैश 8 नवंबर से पहले कौन सा रिस्क था? घर में चोर आके लेके जाता था, वो रिस्क था. 8 नवंबर को तो ऑफिशियल बंदा ही आ गया कि चलो सब निकालो अभी, वो रिस्क था ने. मालूम पड़ा हमें 8 नवंबर रात को कि कैश रखने में भी एक रिस्क था. दूसरा एक रिस्क होता है, दैट इज कॉल इंटरेस्ट रेट रिस्क एंड इन्फ्लेशन रिस्क. ये किसके साथ है? ये रिस्क आज कौन सी एसेट क्लास को ज्यादा डैमेज कर रहा है? बैंक एफडी, आपके फिक्स इंस्ट्रूमेंट. सी एफडी डे बाय डे आपके कम हो रहे हैं. और पहले देश कैसा था, 20 साल पहले हम लोग बहुत स्मार्ट लोग थे, थोड़ा पैसा बीवी के नाम पर, उसकी मम्मी के नाम पर, उसकी बहन के नाम पर, 2-4 बैंक में कर दो, टीडीएस का भी लाइफ में कोई टेंशन नहीं. अभी तो टैक्स भी सब कुछ एकदम क्लियर कट आने लगा है. डे बाय डे क्या है, आपका इन्फ्लेशन इतना नीचे नहीं जा रहा है, इंटरेस्ट रेट नीचे जा रहा है, मैं नेट इनकम जो आपकी बन रही है ना वो फिक्स इंस्ट्रूमेंट में कम हो रही है. तो सबसे बड़ा रिस्क आपका कौन सा है एफडी में रखते हो तो? इंटरेस्ट रेट रिस्क एंड इन्फ्लेशन रिस्क. बट सर कहीं पे भी आप गए कोई भी बैंक एफडी रखने तो वो लोग ने नीचे लिख के दिया था कि बैंक एफडी आर सब्जेक्ट टू इंटरेस्ट रेट रिस्क, ऐसा लिख के दिया था. मींस दिल के अच्छे लोग कौन है? दिल के अच्छे लोग कौन है? म्यूचुअल फंड वाले. हम लोग पहले दिन से लिख लेते हैं कि म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट आर सब्जेक्ट टू. चलो आप सबके दिल के लगी हुई एक एसेट क्लास है लिक्विडिटी रिस्क. कौन सी एसेट क्लास को है? रियल एस्टेट. सर इट्स अ क्लासिक एग्जांपल. 8 नवंबर से पहले मैं मेरी वाइफ को ऑलवेज बोलता था कि हमारे पास भी एक रेसिडेंशियल प्लॉट है जिसका 1 करोड़ रुपया भी बन चुका है, तो अभी लाइफ में टेंशन नहीं है, 1 करोड़ हो गया. सर 8 नवंबर के बाद इसका प्राइस में क्या बोलू? 7 नवंबर तक 1 करोड़ बोल रहा था, अभी क्या बोलू? लेट से मैं 20 कर लेता हूं और मैंने समझ लिया कि 75. सर आज मुझे बेचना है. सर पहली बार यहां पे जितने लोग बैठे हैं हम सब पैदा हुए, पहली बार हमें समझ में आया कि रियल एस्टेट में सबसे बड़ा एक ही रिस्क है, दैट इज अ लिक्विडिटी रिस्क. बाय द वे मैं ऐसा समझाने नहीं आया तो कि रियल एस्टेट में पैसा डूब जाएगा, इज एन एसेट क्लास, वो बढ़ेगा, पक्का बढ़ेगा. बट आज आप रिस्क कौन सा, और आप लोगों को क्या परेशानी नहीं आई है? सर रिसेंटली मेरे एक इवेंट में एक लेडी आई थी, 64 ईयर लेडी, अकेली है, बोले ये सर मेरी बच्ची का शादी का प्लानिंग था, मैंने सोच के रखा था कि मेरा जो एक फ्लैट में इन्वेस्टमेंट है ना वो मैं बेच दूंगी, वहां से शादी कर दूंगी, ये साल अभी पॉसिबल. लिक्विडिटी रिस्क. बट आज तक आपने कहीं पे भी रियल एस्टेट खरीदा नीचे ऐसा लिख के आया था कि रियल एस्टेट इन्वेस्टमेंट आर सब्जेक्ट टू लिक्विडिटी रिस्क लिख के आया था? सर मीन्स दिल का अच्छा आदमी कौन कौन है? सर हम लोग पहले दिन से लिखते हैं कि म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट आर मार्केट. चलो मार्केट में क्या रिस्क होता है ये लाइन भी समझ लो, डिफॉल्ट रिस्क एंड बिजनेस रिस्क. लेट्स से आप लोग बहुत खुश हो गए और लास्ट ईयर ने आपने पैसा डाल दिया था विजय माल्या साहब की कंपनी में और कंपनी डूब गई. बिजनेस रिस्क होता है और हर एक धंधा, इसमें विजय माल्या साहब का गलती नहीं है, इज ऑल अबाउट ए रिस्क. आप जब भी बिजनेस करते हो इज ऑल अबाउट ए रिस्क. से डिफॉल्ट रिस्क और आपका मार्केट रिस्क. व्हेन इट कम्स टू म्यूचुअल फंड, सर म्यूचुअल फंड इन्फ्लेशन रिस्क बीट कर सकता है.
डिफॉल्ट रेस बीट कर सकता है. क्यों? क्योंकि आजकल सेबी इज अ वन ऑफ द फाइनेस्ट रेगुलेटरी बॉडी इन अ वर्ल्ड. उन्होंने इतने अच्छे रूल बना के लेके रखा है फॉर द डेट म्यूचुअल फंड एज वेल एज ए इक्विटी म्यूचुअल फंड कि ट्रांसपेरेंसी बहुत आ चुका है. इवन कोई कंपनी दो कंपनी डिफॉल्ट भी होगी ना तो भी आपके पूरे फंड को ज्यादा इंपैक्ट नहीं करेगी. सो यू कैन इजिली मीट अ डिफॉल्ट रिस्क. लिक्विडिटी रिस्क, सर 8 नवंबर के बाद बाजार थोड़ा बहुत टूटा था तो अभी कभी भी म्यूचुअल फंड में लिक्विडिटी रिस्क आया नहीं है. 1 करोड़ वाला बटन दबाओ नेक्स्ट डे आपको 98 लाख भी मिलता तो था ही सर. लिक्विडिटी रिस्क कभी नहीं होता है. एक्सचेंज रेट, इंटरेस्ट रेट, मार्केट रिस्क, सर हर एक रिस्क को यू कैन मैनेज बाय अ म्यूचुअल फंड. सो प्लान अकॉर्डिंगली एंड दिस इज माय लास्ट मंत्र टू ऑल ऑफ यू कि जब भी यहां से निकलो तो एक ही चीज समझ के जाना. एक पॉपुलर स्लाइड है जो साहब ने भी बहुत अच्छी बताई थी महिंद्रा महिंद्रा साहब ने और उनको बहुत मैं रिस्पेक्ट करता हूं क्योंकि महिंद्रा एंड महिंद्रा कंपनी जो सच्चे कंपनी उनका मुझे एक ही चीज अच्छा लगा है कि इंडिया में अगर म्यूचुअल फंड बेचना है ना तो थोड़ा इजीएस्ट लैंग्वेज में बात करो. जो उनका कंसेप्ट है ना इज इज अ माइंड ब्लोइंग कंसेप्ट और इसलिए उन्होंने आई थिंक बोर्ड पर भी लिखा है नई सोच और आई स्ट्रांगली बिलीव इन अ नई सोच. तो इज अ थैंक यू वेरी मच सर. सर गोल्ड रियल एस्टेट इजी लैंग्वेज बात करता हूं. और पैसा क्यों बन रहा है सर? पावर ऑफ कंपाउंडिंग से. लेट से आपने 20,000 का SIP किया 20 साल के लिए. अगर आपने 8% में रखा है तो आपका 1 करोड़ 14 लाख बन रहा है. अगर आपने 12 में रखा है 1 करोड़ 83 बन रहा है. अगर 16 में तकरीबन एवरेज अप्रोक्सीमेट तो 3 करोड़ बन रहा है. लोगों को लगता है इतना बड़ा डिफरेंस क्यों है? सर दिस डिफरेंस इज ऑनली ड्यू टू वन कंसेप्ट दैट इज अ पावर ऑफ कंपाउंडिंग. बट इंडिया में जब भी हमारे एडवाइजर बात करते हैं कि 20 साल के लिए SIP करो तो दूसरी मिनट में इन्वेस्टर बोलता है अरे यार तो फिर पैसा मैं कब यूज करूंगा. हाँ सर ऐसे इन्वेस्टर के लिए 2-4 चीज मेरे पास भी रखी है. सी आपने गोल्ड FD रखा क्या होगा? 20 साल रखोगे ना बढ़ने वाला नहीं है सर बिकॉज इन्फ्लेशन उसको जितना भी रिटर्न आ रहा है इन्फ्लेशन लेके जा रहा है. बट सर तो भी आज 5 लाख रुपया है ना उससे हम लोग गोल्ड लेते हैं. क्यों लेते हैं? क्योंकि दूसरे दिन जब किटी पार्टी में जाते हैं तो आजू बाजू सहेलियों को जो बोलने में मजा आता है ना कि कल तो आपके भाई इतने खुश थे 5 लाख दे दिया और हमने जो गोल्ड वो जो गोल्ड का पोजीशन आता है ना आपको मालूम है बढ़ने वाला नहीं है बट स्टिल यू फील समथिंग ग्रेट पावर. चलो उसके बाद रियल एस्टेट वन ऑफ द मोस्ट पॉपुलर एसेट क्लास. बाय द वे मैं जब रियल एस्टेट बोलता हूं ना तो खुद का घर लेना रहने के लिए इज नॉट अबाउट इन्वेस्टमेंट. वो तो पहले करना ही चाहिए. आई एम टॉकिंग अबाउट जो आप दूसरा तीसरा ले रहे हो और आजकल 90% लोग हफ्ते से ले रहे हैं EMI से घर ले. लेट से आपने 20 साल का इंस्टॉलमेंट रखा इसे पॉपुलर इंस्टॉलमेंट तो वो घर आपका है या बैंक का है? एक्चुअल टर्म्स में देखने जाओगे तो आपने 20 साल का लोन ले लिया यानी घर किसका है? बैंक का. पर बैंक क्या बोल रहा है कि चाबी आज से तू रख. उसका जो हमें हा वो जो खुशी मिलता है ना. और पुणे वाले लोग बोलते हैं वाइफ को आके कि अच्छा सा मुहूर्त निकालो हम लोग कुछ वास्तु पूजा भी करते हैं. घर किसका है? बैंक का. हा पर हफ्ते में उसने बाय द वे ये जो आपकी हाउसिंग फाइनेंस वाली जो कंपनी होती है वो आप जो इंस्टॉलमेंट रीपेमेंट करते हो तो पहले आपका हफ्ते सब प्रिंसिपल अमाउंट में जा रहे या इंटरेस्ट में जा रहे? सर इसके लिए पिछले 10 साल में घर खरीदना हफ्ते से कोई आदमी अमीर नहीं बना और हाउसिंग फाइनेंस का सर जितने भी लिया था ने वो सब बहुत अमीर बन गए. सर आप जो हफ्ते से घर खरीदते हो ने एक्चुअल में ये प्राइस आपका क्या होने वाला है? नीचे. ठीक है गाड़ी खरीदा वो तो 5 साल के लिए. 15 लाख का गाड़ी खरीदा क्या वैल्यू होगा 3-4 साल में? सर पक्का है बहुत कम हो जाएगा. बट अभी एक इन्वेस्टर ने कंप्लेन किया था कि हितेश ऐसे सब एग्जांपल मत दो मैंने अभी गाड़ी खरीदा था और आप सेमिनार में बोलते हो मुझे इतना पेन हो गया कि मेरा लॉस तो अभी इतना एक सेमिनार तो मैं बोलता है बाकी सर ऑलमोस्ट नील होने वाला है. बट सर मजा क्या आता है मालूम है? और वो भी EMI से गाड़ी लिया मीन्स गाड़ी किसका है? बैंक का. बैंक ने बोला है आपके घर के सामने रखो. पर आपको जो मजा आता है ना कौन सा आता है? 15 लाख का गाड़ी रखते हो और आजू बाजू में जो पुणे कर आपको बोलते हैं ना कि जोशी सर आप तो डिमोनिटाइजेशन की मंदी में भी नया गाड़ी छुड़ाया वो आपको मालूम है पैसा टूट रहा है. बट वो जो आजू बाजू वाले लोग बोलते हैं ना बहुत खुशी मिल रही है सर बाकी पैसा. सर गाड़ी खरीदी ने तो पक्का क्या होने वाला है? ये रिजल्ट. ओके लेट से फाइनली मेरा धंधा आ गया 25,000 का SIP किया. सर सबसे पहला प्रॉब्लम कि 25,000 का SIP किया किटी पार्टी में जाके बोलोगे क्या?
वास्तु पूजा तो होगा नहीं, लोगों तो बोल सो हाँ, अब बोलोगे क्या सर, वहां पे आपको गाड़ी दिख गई, वहां पे आपको घर दिखा गया, एसआईपी इज द ओनली थिंग, यहां पे आपको कुछ दिख ही नहीं रहा है, बट दिस इज द ओनली एसेट क्लास कि आपको 2 करोड़ दिखाएगा 20 साल बाद, 2 करोड़ रुपया जो आपका है और बढ़ रहा है। सर एक चीज ध्यान में रखना, ये इवेंट के बाद भी 90% लोग ऊपर की 3 लाइन में जाएंगे और 10% जो स्मार्टेस्ट इन्वेस्टर होता है ना वो कहां पे जाएंगे, उसका दिखेगा नहीं पर 2 करोड़ का वो मालिक बन रहा है सर। दिस इज द पावर ऑफ कंपाउंडिंग एंड दिस इज द पावर ऑफ एसआईपी। सी लमसम लगाओ पैसा, उसमें एसआईपी करो, उसमें टाइम दो 10-15 साल, बाद में सिस्टमेटिक विड्रॉल पालन करो सर, लाइफ एकदम सुहाना सफर बन जाएगी। दिस इज ऑल अबाउट ए प्लानिंग, जितना प्लानिंग करोगे ना उतनी आपकी लाइफ इजी हो जाएगी। सो दिस इज अस फाइनल 4 फंड होते आपके जो एडवाइजर होते हैं उनकी आपकी लाइफ में रोल बहुत अच्छी रहेगी, वही आपकी प्रोफाइल देख के कुछ ना कुछ कर पाएंगे आपको क्या करना है। एंड दीज आर द टूल्स अवेलेबल इन इन्वेस्टमेंट। म्यूचुअल फंड एक ऐसी चीज है कि यहाँ पे आपको जो भी तरीके चाहिए, कोई सीनियर बंदा बोलता है कि मैं पैसा डालता हूँ हर महीने मुझे थोड़ा पैसा चाहिए, मिल जाएगा, 10 साल बाद चाहिए मिल जाएगा, 5 साल बाद मिल जाए, सब कुछ मिल जाएगा यहाँ पे, सब इजिएस्ट वे में प्लान आपके अवेलेबल है। फाइनली ये पिक्चर से क्या सीखने को मिल रहा है, माय इंडिया, फिर ब्रांडिंग, फिर अपॉर्चुनिटी, या करेक्ट अपॉर्चुनिटी, फिर बाय द वे कंपनी का ओनर कौन है, हु इज द ओनर ऑफ दिस कंपनी, पतंजलि में बाबा या आचार्य सर, सर 94% स्टेक किनके पास है सर। आप लोगों ने जो भी वे पिक्चर से सीखा, मैंने एक ही चीज सीखा कि अगले 10-15 साल ये देश में अगर आपको बहुत बड़ा आदमी बनना है तो बाबा बनने की जरूरत नहीं है, योगा सीखने की जरूरत नहीं है, कोई अच्छा आदमी धंधा कर रहा है उसके बिजनेस में जाके पैसा डाल दो, दैट इज कॉल्ड इक्विटी म्यूचुअल फंड। लाइफ को इजी बनाओ सर, लाइफ को इजी बनाओ, और जितना इजी बनेगा सर, ये कंपनी प्रूव कर रही है कि मल्टीनेशनल कंपनी के सामने भी आप बड़े बन, बाय द वे दिस इज नॉट ए लिस्टेड कंपनी, मैं जस्ट आपको इजीएस्ट वे में सिखा रहा हूं कि म्यूचुअल फंड का मतलब होता है अ बाइंग अ बिजनेस ऑफ अदर थिंग्स। एंड जब आप घर जाओ तब आप पिक्चर ये लगा के रखना आपके घर में भी, आपकी लाइफ बहुत ईजी रहेगी। धंधा करो या दूसरे के धंधे में पैसे लगाओ, ओके खुद का धंधा करना है तो ये जो बंदा बैठा है ऐसे बैठ नहीं सकते हो, पहले ऐसे तो लाइफ में बैठ नहीं सकते हो। दूसरा वो कुर्सी भी उल्टा नहीं रख सकते हो, आपको एवरीडे सब देखता रहना पड़ेगा। और दूसरे के धंधे में पैसे लगाए तो सर कुर्सी को उल्टा कर दो, कोई मीडिया को देखो मत, 10-15 साल तक आराम से बैठे रहो आराम से। और सर एक ही चीज, पैसा कभी भी मार्केट बना के नहीं देती है, पैसा आपका माइंडसेट बना के देती है। यहां पे कोई ऐसा बंदा है कि जो जॉब करता और इसकी इक्विटी एसआईपी चल रही है, एनीवन? हाँ सर, क्या नाम आपका? हाँ गजानंद सर। सर ये देश में इक्विटी एसआईपी चल रहा है, ओके सर ये देश में मैंने ऐसे देखा है कि आप कहीं पर भी ट्रैवल करो बिजनेस सर, एयरपोर्ट पर कोई नया आदमी मिलता है ना तो दो ही चीज पूछ लेता है कि भाई तेरा नाम क्या है और करता क्या है। सर आपको अगर कोई मिला तो आज आप तक बोलते थे कि मेरा नाम गजानंद है और एक्स वाई जेड कंपनी में काम करता हूं, बाय द वे आपने इक्विटी म्यूचुअल फंड एसआईपी करके रखा है। सर कल से कोई आपको मिले तो एयरपोर्ट पे बोल देना कि मेरा नाम गजानंद है, मैं एक्स वाई जेड कंपनी में काम करता हूं, बट पार्ट टाइम बहुत सारे मेरे ऑटोमोबाइल कंपनी चलती है, बहुत फार्मा कंपनी चल रही है, बहुत बैंक चल रही है, बहुत सीमेंट कंपनी चल रही है, बहुत एफएमसीजी कंपनी है, क्योंकि सर आपने इक्विटी म्यूचुअल फंड में पैसा नहीं लगाया है, आपने इंडिया के फास्टेस्ट ग्रोइंग बिजनेस में पैसा लगाया है। सर चॉइस इज योर्स, अगले 10 साल में सेविंग और इन्वेस्टिंग, डेट म्यूचुअल फंड, बैलेंस म्यूचुअल फंड, इक्विटी म्यूचुअल फंड में एडवाइजर, और सर कुछ मत करना, सिर्फ साल में 12 महीने में से एवरी क्वार्टर आधा घंटा पुणे का आपका जो एडवाइजर है उनके साथ सिर्फ 10 मिनट बैठ जाना, दिस इज ऑल अबाउट एडवाइजर। कभी उनको पूछना भी नहीं कि क्या रिटर्न मिल रहा है, बाजार क्या चल रहा है। आपने अच्छे बिजनेस में 10-15 साल के डाल के रखो सर, और एक फाइनल मैसेज दे देता हूं कि अगले 15 साल में ये देश का क्या होने वाला है दैट इज नॉट ए सीरियस प्रॉब्लम, आपका क्या होने वाला है दैट इज द मोस्ट सीरियस इश्यू। और दूसरी एक चीज है कि अगले 3 साल में
मोदी साहब को क्या करना चाहिए वो सीरियस इश्यू नहीं है, मुझे अगले तीन साल में क्या करना है दैट इज द मोस्ट सीरियस इश्यू. सो थैंक यू वेरी मच टू ऑल ऑफ यू, बेस्ट विशेस टू ऑल ऑफ यू, एंड थैंक यू वेरी मच टू पूना एडवाइजर एसोसिएशन. थैंक यू. थैंक यू हितेश जी. वी हैव अ क्वेश्चन आंसर सेशन. हितेश जी यू प्लीज स्टे बैक ऑन द स्टेज फॉर क्वेश्चन आंसर. एंड आई वुड ऑल्सो लाइक टू इन्वाइट मिस्टर आशुतोष बिश्नोई and request Bhushan Mahajan sir to also be on stage and Sandeep ji for coordinating the question answer session. Anyone who wants to ask questions, there are about 5 minutes for this. I would request you to please hold on. If there is no one interested, fine. I'll just ask two questions which I have received from the audience while I was waiting. Hello, there. Hello. Hello. Ashutosh ji, ek question aapke liye pehle. आप दोनों को कंबाइन करके पूछता हूँ. आपने इमोशंस इन इन्वेस्टिंग के बारे में बताया और वी हैव ऑलवेज सेड दैट म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट इज सब्जेक्ट टू मार्केट रिस्क. इफ वी ऐड म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट इज सब्जेक्ट टू मार्केट रिस्क एंड इन्वेस्टर बिहेवियर, हाउ डू यू फाइंड इट वेदर इट इज राइट? सो जैसा अभी मेरे दोस्त माली साहब ने बताया, one of the advantages of investing in mutual funds is when you choose a long term plan of SIP, it actually overcomes your risk, your behavior. Aapka jo emotional behavior, jo kabhi kabhi you get emotional and you want to invest and you want to get out, mutual fund is the right system by which you can overcome that emotionality by taking a disciplined approach. To ये एक वो रास्ता है जैसे उन्होंने बताया कि 20 साल में आप 2 करोड़ या 3 करोड़ रुपये बना सकते हैं. वेयर ऑल योर बिहेवियर, 20 साल में आप कैसा भी बिहेव करें, कैसा भी इमोशनल हो, अगर आप वो एक SIP के साथ लगे रहेंगे ना, तो द म्यूचुअल फंड रूट विल मेक श्योर दैट यू रीच योर डेस्टिनेशन. तो उसमें द इमोशनल बिहेवियर गेट्स लिटिल बिट टेकन केयर ऑफ. थैंक यू सर. आशुतोष सर एंड माई सर, यू बोथ ट्रैवल अक्रॉस इंडिया, वी ऑलवेज सी मेरा देश बदल रहा है. So what is your feeling, like the things are moving in which direction? And anyway, as a distributor, I am convinced that in 10 years we'll make money. But logon ka mindset kya hai? Iske liye donon ko ye question hai. Thank you very much, sir. Mera desh badal nahi raha hai, mera desh badal chuka hai. Aur dusri line, main kal Indore mein tha, wahan pe ek jo hosiery product bechne wala jo ek client hai na, he invested 8 crore rupees in a mutual fund. मैं एक दूसरा जगह का मैसेज दे रहा हूँ. एक छोटे से टाउन में मेरा इन्वेस्टर अवेयरनेस प्रोग्राम था. फर्स्ट लाइन में एक बंदा अंकल बैठे थे, वो जैसे ही मेरा इवेंट खत्म हुआ उन्होंने पूछा कि मेरे ये सब जो स्कीम में पैसा लगा है सर जरा चेक करके दे सकते हो? मैंने बोला जनरली इज ए बाई प्रोफेशन मैं आपको जानता नहीं हूँ, आपका एडवाइज़र आपको अच्छी तरह से जानता होगा. बोले नहीं तो मेरे एडवाइज़र को भी साथ में ले लेता हूँ. एडवाइज़र को साथ में बुलाया, जब मैंने स्टेटमेंट चेक किया तो उनका SIP चल रहा है 11 लाख रुपए का, मंथली 11 लाख का. जब मैंने पूछा कि सर इतना बड़ा SIP क्यों कर रहा है, उनका जो रिप्लाई था कि हम लोग एक ऐसे बिजनेस में है कि आने वाले टाइम में ये बिजनेस को चलाना बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा और मेरी जो नेक्स्ट जनरेशन है ना वो तो पक्का ये बिजनेस नहीं करेगी. इससे अच्छा अगर SIP रूट से अगर मैं ये बिजनेस में चला जाता हूँ तो मेरा पैसा भी बहुत बनेगा. एग्जैक्टली 3 दिन पहले गोरखपुर में था सर. मैं रिपीटेडली बोल रहा हूँ पूरे साहब आपका जो आंसर है कि इंडिया को जो बदलेगी नहीं ये सिर्फ वुमन पावर बदल देगी. वो जो लड़कियों की जो सोच देख रहा हूँ ना, द वे उनका जो आर्ग्यूमेंट करने का जो मैं स्टाइल देख रहा हूँ ना सर, मुझे लगता है कि उनकी जब ये सोच आ जाएगी ना, और आजकल देखना आपके इंडिया के जितने लीडिंग इवन फिनेंशियल कंपनीज है वो भी चलाने वाली आपकी लेडी है. सब हम लोग गोरखपुर में थे तो वहाँ पे एक 10 लड़का लड़कियाँ मेरे इवेंट में बैठे थे. वो इवेंट के बाद मुझे मिलने आए, उनका ये जो 2-4 क्वेश्चन था कि हमें हमका खुद का एक बहुत बड़ा बिजनेस स्टार्ट करना है तो कैसे कर सकते हैं. दूसरा एक लड़के का ऐसा मैसेज आया कि मैं गुवाहाटी में रहता हूँ बट फिनेंशियल रिलेटेड मेरे को पेरिस जाके पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी ने वहाँ से कोर्स करके आना है. ये देश में क्या बदल गया, ये देश आज तक जॉब करने के लिए बहुत पॉपुलर था. हर एक को पूछो ना जॉब मिल जाएगी ना तो लाइफ थोड़ा बहुत इजी हो जाएगी. आज का जो यंगस्टर है, आज की जो लड़कियां हैं, दे आर फोकसिंग मोर ऑन एंटरप्रेन्योरशिप.
मुझे लगता है जो एंटरप्रेन्योरशिप मंत्र है ना, आई थिंक ये देश को बहुत जोर से बदल देगा. थैंक यू सर. सर आप कुछ ऐड कर सकते हैं? आई थिंक आई टोटली अग्री विद जो माली साहब ने बताया. महिंद्रा कंपनी में हम लोग सारे इंडिया के हर एक गांव में बिजनेस करते हैं. मतलब महिंद्रा फाइनेंस जो हमारी पेरेंट कंपनी है, वहाँ से हम लोग 3 लाख गाँवों में बिजनेस करते हैं. हमारे सेंटर्स, हमारे ऑफिस करीब करीब 1500 सिटीज़ में हैं. तो हर जगह जाके 2-3 खास चीज़ें हो रही हैं आज. एक सबसे बड़ा, जैसे मैंने अपनी प्रेजेंटेशन में भी कहा था, अ साइलेंट रेवोल्यूशन दैट इज स्वीपिंग अक्रॉस द कंट्री, कि बच्चों की सोच हमसे बहुत अलग है, वो हमसे बहुत आगे हैं, वो फुल्ली वर्ल्ड से कनेक्टेड हैं. उन्हें कोई ऐसी एम्बिशन नहीं है कि वो सिर्फ जो कुछ भी करेंगे वो सिर्फ इंडिया से रिलेटेड होगा. ये बात इतनी बड़ी हो जाएगी कि दे विल टेक अस बाय सरप्राइज. एंड उस बात को सोच के डर लगता है एक लेवल पे, दूसरा बहुत होप लगता है कि ये लोग इस कंट्री को कितना आगे ले जाएंगे. दूसरी बात, गांव-गांव में जो ट्रेडिशनल फिजिकल एसेट्स की बात माली साहब ने बताई, हम लोग तो ट्रैक्टर के लिए ट्रैक्टर बेचते हैं, ट्रैक्टर के लिए लेंडिंग करते हैं, वहाँ बोलेरो बेची जाती है, उसके लिए लोन देते हैं. हर गांव में जहाँ इन्होंने वैसे समझाया कि जहाँ रोड आ गई है वहाँ लैंड की प्राइस कम से कम 10 गुना और 10 से 10,000 गुना 10,000 times लैंड की प्राइस बढ़ी है इन दिस कंट्री. तो आप सोच सकते हैं कि वहाँ के जो किसान जो बिजनेस करता है, हम उसको बिजनेसमैन कहते हैं, दे आर नॉट फार्मर्स, दे आर एग्रीकल्चरल बिजनेसमैन. उसके पास एक दफ़ा में वो रकम आई है, उसके हाथ में एक कैपिटल बनी है. उसे मालूम है कि वो उसका जो ट्रेडिशनल थिंकिंग है कि उसे लैंड में डालना है, उसे गोल्ड में डालना है, अब नहीं होगा. लैंड की तो प्राइस बढ़ गई है, अब ये पैसा डालें कहाँ? अब वो सोच रहे हैं कि इस पैसे को कैसे यूज़ किया जाए, उसका क्या यूज़ हो रहा है. बच्चों को इस गांव से निकालो, शहर में भेजो, इंटरनेशनल शहर में भेजो, जहां जाके वो अपनी एम्बिशन को बढ़ाएं, वो ज़्यादा कमाएं, हमारे जैसे गांव में बगैर बिजली बगैर पानी ना रहें, बगैर एजुकेशन ना रहें. दिस इज़ स्वीपिंग अक्रॉस द कंट्री. तो जो चेंज आ रहा है, और जैसा इन्होंने कहा कि वी आर ओनली ग्रोइंग यंगर एज अ कंट्री, जो आगे 10-15 साल में होने वाला है उसे देख के कभी कभी ये लगता है कि आर वी प्रिपेयर्ड. और ये भी लगता है, जैसे इन्होंने कहा कि वो कौन सी ऐसी कंपनियां हैं, कौन से ऐसे बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ हैं जिसमें आप तुरंत अभी पैसा डाल के 15 साल तक आंख बंद करके बैठ जाएंगे, तो वो अपने आप ही बढ़ जाएगा उस वेव में. इस तरह का रेवोल्यूशन आ रहा है हमारे सामने, और इसकी कई वजह हैं, लेकिन वी एज अ कंपनी आर सीइंग इट एवरी डे इन अवर लाइफ कि ये हो रहा है हमारी तरफ. तो टू आंसर योर क्वेश्चन, आई थिंक वी आर मूविंग टूवर्ड्स अ वेरी वेरी फास्ट मूविंग फास्ट चेंजिंग इकोनॉमिक सिनेरियो. हितेश सर, एक क्वेश्चन आया है आपके लिए. पूना इज अ स्मार्ट सिटी, पूना में भी मेट्रो का काम चालू हो गया है, एंड पीफा इज डूइंग अ स्मार्ट मनी सेमिनार. एक स्मार्ट मंत्रा का रिक्वायरमेंट है कि बिहेवियर पैटर्न जो होता है इन्वेस्टर का, कि फियर और ग्रीड को कंट्रोल कैसे करे इन अ लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट. जैसे आपने आपके प्रेजेंटेशन में बताया कि 15 साल बहुत अच्छे दिख रहे हैं भारत के और अभी इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, बट ये जर्नी बहुत वोलेटाइल है, बहुत ऊपर नीचे वाली जर्नी है. तो इस पूरी जर्नी में एज ए इन्वेस्टर हाउ टू कंट्रोल इमोशंस. ओके सर, एक चीज़ बता दूँ कि पुणे स्मार्ट सिटी डिक्लेयर हुआ है, बट मैं पूरे इंडिया में ट्रैवल कर रहा हूँ, पुणे स्मार्ट सिटी ऑलरेडी है. हाँ, पुणे आर वाह, पुणे का आर ऑलवेज अ स्मार्टर देन द एनी अदर पर्सन इन इंडिया. तो ओके ठीक है, एक अच्छी चीज़ बताइए. सी, जब आप डेट म्यूचुअल फंड में आप पैसा डालते हो तब आपके लिए कोई टेंशन नहीं है. व्हेन इट कम्स टू इक्विटी लिंक म्यूचुअल फंड, बाइंग अ बिजनेस इज समथिंग डिफिकल्ट सब्जेक्ट. वहाँ पे आपको इमोशन, फियर, वो सब ऑलवेज साथ में रहेगी. लेट से यहाँ पे कोई खुद का बिजनेस करने वाला है, ओन बिजनेस. हाँ सर, आपका खुद का अगर बिजनेस है तो एवरी ईयर, एवरी मंथ, एवरी ईयर वो सालों सालों तक तेजी में ही रहता है, बीच में तेजी मंदी आता है, तेजी मंदी आता है. ओके, ज्यादा मंदी का टाइम रहता है या ज्यादा तेजी का टाइम रहता है? ज्यादा तेजी का, क्योंकि ही नोज द बिजनेस वेरी वेल, फंड मैनेजर. और सिंपल, चलो मुझे लगता है स्टोरी से ही कुछ आपकी बात बनेगी. लेट से अभी ऐसे भी कैमरा तो बंद हो ही चुका है, तो लाइफ में टेंशन नहीं, अभी मैं थोड़ा और भी बात कर सकता हूँ खुल के. कैमरा रहता है ना तो हमारे लिए बहुत डरना पड़ता है. हाँ, सी क्लासिक एग्जांपल, लेट से आपने बाइंग अ बिजनेस सीख लिया और आपको लगता है कि इंडिया में लीकर बिजनेस चलने वाला है. कौन सा बिजनेस?
मैं गुजरात से हूँ यानी वहाँ पे बैन है, बट यहाँ पुणे में तो इवन बात करने में तो कौन सी बैन है, बात तो कर ही सकते. हाँ सी इसका एग्जाम्पल से काफ़ी है ना, एकदम खुश हो जाते कि हाँ अभी थोड़ा फ्राइडे नाइट जैसा लगा. लेट से आपने कोई लिकर कंपनी में पैसा डाला है, आपके फंड ने भी डाले रहे, काफ़ी लिकर कंपनी है. और क्यों लिकर कंपनी, बिकॉज इंडिया में अगर आप गूगल सर्च करोगे ना कि फास्टेस्ट ग्रोइंग 5 लाइफस्टाइल प्रोडक्ट इन इंडिया, देन वन इज अ लिकर. लेट से आपने लिकर कंपनी में आपका पैसा है, 12 मार्च को अगले महीने एक बहुत बड़ी इवेंट आने वाली है. कौन सी इवेंट आने वाली? एग्जैक्टली आपके इलेक्शन के रिजल्ट आने वाला है. लेट से आपने म्यूचुअल फंड में पैसा डाला है, म्यूचुअल फंड ने शायद वो सेक्टर में भी थोड़ा पैसा रखा है, 12 मार्च को पंजाब यूपी गोवा तीनों जगह पे मोदी साहब हार गए तीनों जगह पे. माय क्वेश्चन टू ऑल ऑफ यू कि वो दिन अगर मोदी साहब हार जाएंगे तो पक्का सेंटीमेंट से बाजार एक दो दिन के लिए टूटेगा, फंडामेंटली कुछ नहीं होगा, सेंटीमेंट से पक्का टूटेगा. आपके जो शेयर्स है वो भी, यानी जो लिकर कंपनी में है वो भी थोड़ा बहुत टूटेगा. बट माय क्वेश्चन टू ऑल ऑफ यू कि अगर मोदी साहब वो दिन हार गए 3 इलेक्शन में, तो पूरे इंडिया में बहुत सारे लोग दुखी हो जाएंगे, तो रात को क्या करेंगे? चलो लेट से रिवर्स ले लो, मोदी साहब जोर से जीत गए, रात को लोग क्या करेंगे? सर माय मैसेज इज कि इलेक्शन का कोई भी रिजल्ट आए इसका कंजम्पशन तो लिकर का ही बढ़ेगा. सर वो दिन अगर आपका म्यूचुअल फंड का एनएवी नीचे जा रहा है तो वो दिन आपको वो विड्रॉ करना चाहिए या एसआईपी में टॉपअप करना चाहिए या लमसम में टॉपअप करना चाहिए, क्या करना चाहिए? सर ये मंत्र समझ लेना तो आपकी बिहेवियर पैटर्न को इम्पैक्ट आ जाएगी कि मैं बिजनेस खरीद रहा हूं. जब आप म्यूचुअल फंड में पैसा डालते हो ना और बाजार टूटे ना, लाइफ में कोई टेंशन मत करो. सी वो दिन ऐसे होने तो ऑफिस में मत जाना, मारुति के शोरूम पे जाके बाहर खड़ा रहने का, लोग गाड़ी ले रहे ओके तो पैसा कंटिन्यू करो. बहुत टेंशन लगता है रात को मेडिकल स्टोर पे जाने का, वहां खड़े रहने का कि लोग ले रहे ओके एफएमसीजी प्रोडक्ट चल रहा है तो कंटिन्यू करो. सिंपल है सर, जो कंपनी में मैं पैसा डाल रहा हूं इज ऑल अबाउट, ये जो साहब ने अच्छा चीज बोला था कि डिमोनिटाइजेशन बाद 8 नवंबर से 8 दिसंबर वॉज वन ऑफ द फाइनेस्ट टाइम टू इन्वेस्ट इन टू अ इक्विटी म्यूचुअल फंड, पर लोगों ने नहीं किया क्योंकि लोग डरे हुए थे, बट जो कंजम्पशन था एज इट इज था सर. सो अगर बिहेवियर पैटर्न को समझना है ना तो देन यू हैव टू चेंज योर थॉट प्रोसेस. इसलिए मैं जनरली बोलता हूँ कि म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट है ना, बड़ा चेक लिख के वो स्टेटमेंट आपकी वाइफ को दे दो, क्योंकि दे आर स्मार्टर इन्वेस्टर, उनको ये सब ज़्यादा समझ में आता है. तो 1-2 करोड़ डाल के उनको स्टेटमेंट दे देना कि कल से आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आप देखते रहो. एंड दिस इज ऑल अबाउट ए पेपर एसेट, तो और लाइफ इजी हो जाएगी. थैंक यू सर. सी ये म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट में सर ने जो पूछा ना कि रिटर्न्स क्या मिलेगा वो मत पूछो, आपको ट्रांसपेरेंसी क्या चाहिए ना वो पूछो. और म्यूचुअल फंड इज ऑल अबाउट ए ट्रांसपेरेंसी इन इन्वेस्टमेंट. सो गुड क्वेश्चन सर. सो सिंपल आंसर, जैसा माली साहब ने बताया क्यों हम लोग लगते हैं नीचे कि इन्वेस्टमेंट्स आर सब्जेक्ट टू मार्केट रिस्क, ताकि आप उस लाइन को पढ़ के अपने एडवाइज़र को पूछें कि मुझे समझाइए कि इसका क्या होने वाला है. इसका ये मतलब नहीं है कि आप उसमें नहीं आगे जाइए, लेकिन बाकी लोग नहीं लिखते हैं उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं नहीं ले सकता हूँ. पूना सिटी में बैठे हैं और इसी सिटी की बात है कि पिछले 10 वर्षों में कम से कम 3 यहाँ के बैंक हैं जो कि बंद हो चुके हैं. आप जानते हैं इस बात को. मैं नहीं कहता हूँ कि बैंकिंग रॉन्ग है, लेकिन ऐसा सब बिजनेस में होता है. कुछ लोग कहते हैं, कुछ लोगों को कहने की आदत नहीं है, ट्रेडिशनल नहीं है, लीगल रिक्वायरमेंट नहीं है. बैंक भी कहीं ना कहीं पैसा डालता है इसलिए वो पैसा बनाता है, लेकिन ये उनको ये कहना ज़रूरी नहीं होता है कि उसमें रिस्क है. ये रिस्क लेकिन आपको समझनी चाहिए, लेकिन आप नहीं समझते हैं. मेरे खुद की फैमिली में जो पुणे में है उनके साथ ही हो चुका है. बट आई एम नॉट सेइंग दैट इज़ रॉन्ग और वेदर ऑल बैंक्स आर बैड और ऑल इंश्योरेंस कंपनीज आर रॉन्ग और नथिंग. मैं इतना बोल रहा हूँ कि म्यूचुअल फंड में पैसा डालने के पहले ये हमारा ये उत्तरदायित्व है, वी हैव अ रिस्पॉन्सिबिलिटी टू टेल यू कि आप ज़रूर अपने मैनेजर को पूछिए, अपने एडवाइज़र को पूछिए कि ये रिस्क क्या है, हमें समझाइए ये रिस्क. मुझे समझ में आना चाहिए कि मैं कैपेबल हूँ ये रिस्क लेने के लिए या नहीं, ये साफ बात हो जानी चाहिए, फिर आगे बढ़िए. उसका लिखने का ये मतलब नहीं है कि आप आगे मत बढ़िए, ये मतलब है कि अगर आप ब्रिज क्रॉस कर रहे हैं तो समझ लीजिए कि वो कितना ढीला है, कितना झूलेगा, उसमें कितनी रिस्क है.
जो लोग नहीं बताते हैं उसके बारे में मैं नहीं कह सकता हूं कि वो क्यों नहीं बताते हैं। लेकिन इसके लिए ये सोच बदलने के लिए सीएफपी जो है सर्टिफाइड फाइनेंशियल प्रैक्टिशनर्स, इनकी भी सोच बदलने में थोड़ा सा ऐसा हो सकता है क्या? एज ए लेमन आई एम आस्किंग वेदर सिंस दे आर वेरी मच श्योर ऑफ रिटर्न्स ऑन म्यूचुअल फंड्स, व्हाई डोंट दे टेक देयर फीस ओनली ऑन द रियलाइजेशन ऑफ द प्रॉफिट्स? सर, एडवाइजर्स किस तरह से फ़ी चार्ज करते हैं या किस तरह से करना चाहिए, दिस इज समथिंग, इट्स अ वाइड डिस्कशन। दुनिया में कई तरह के मॉडल्स हैं, सभी के साथ हमारी कई नोक झोंक, कई डिस्कशन चलती रहती हैं इसके बारे में। एक ट्रेडिशनल पैटर्न जो है आजकल यूज़ हो रहा है, आगे जाके कैसा चेंज होगा ये कहना मुश्किल है, लेकिन चेंज ज़रूर होगा। इज इट बेटर फॉर एडवाइजर्स टू चार्ज बेस्ड ऑन परफॉर्मेंस, इज इट नॉट बेटर, ये डिबेटेबल है। क्यों डिबेटेबल है? क्योंकि आप डॉक्टर के पास जाते हैं, वो आपको इसलिए फीस नहीं चार्ज करता कि आप जरूर सही हो जाएंगे, वो इस बात का फीस चार्ज करता है कि डायग्नोसिस देके आपको क्या मेडिसिन लेनी चाहिए। तो हर तरह की आर्ग्यूमेंट उसके प्रो और अगेंस्ट हो सकते हैं, लेकिन आपको ये एडवाइज़र इस बात पर सिलेक्ट करना चाहिए, फीस के बेसिस पर नहीं करना चाहिए, इस बात पर करना चाहिए कि वो आपको किस तरह से समझा सकता है कि किस चीज़ में कितना रिस्क है और आपको कौन सी रिस्क सूटेबल है, उसको कैसे रिवॉर्ड करना है, उसको कैसे कॉम्पेंसेट करना है। दैट आई थिंक इज अ स्लाइटली डिफरेंट डिस्कशन। जहाँ तक मेरा ख्याल है, मैं समझता हूँ फिक्स फी इज द बेस्ट वे टू रिवॉर्ड, बिकॉज दैट इज द वे फॉर एडवाइजर्स टू नो दैट दे आर गोइंग टू अर्न देयर फीस एंड दे कैन गिव यू डिस्पैशनेट एडवाइस। तो रिवॉर्ड के साथ उसे लिंक करना कई कंट्रीज में ट्राई भी किया गया है, आई डोंट थिंक इट इज वेरी सक्सेसफुल सो फार। Ashutosh sir, here is last question from my side. So many investors are here and logon ke dimag mein figures numeric jo aata hai, to what you feel in next 3 years if these people invest money in mutual fund, what return they will get? That will give an answer to some questions also. So if I knew that answer, I wouldn't be standing here, I would be a billionaire. Lekin sahi dimag se ye soch hai, bahut simple soch hai. आपने बहुत अच्छा क्वेश्चन पूछा। मैंने जो ग्रैंडफादर के बारे में बताया था, हम लोग प्रैक्टिस करने की कोशिश करते हैं, जो पहले हो चुका है वो इन्वेस्टमेंट उतना रिटर्न मिलेगा कि नहीं मिलेगा वो तो अभी हो गया, प्रोस्पेक्टिवली रिटर्न कितना मिलेगा उसका एक स्टैटिस्टिकल मीन देखिए। एक चार्ट में पढ़ नहीं पाया पूरा, सेंसेक्स का लाइफ टाइम रिटर्न जो कि इक्विटी मार्केट का एक इंडेक्स है या निफ्टी है, उसका लाइफ टाइम रिटर्न 1979 से शुरू हुआ था 13.5% है। एनुअलाइज ग्रोथ रेट ऑफ सेंसेक्स इज 13.5%। तो मतलब जब आप या मैं इन्वेस्ट करता हूँ पैसा, मैं ये सोचता हूँ कि मैं इस कंपनी में डालूंगा, अगर मुझे 13.5% से कम दिखता है तो नहीं डालना चाहिए, भले कितनी अच्छी कंपनी हो, भले ही इज द बेस्ट कंपनी इन द वर्ल्ड, बट इफ आई कैन नॉट गेट मोर देन 13.5% मैं क्यों डाल रहा हूँ? वो तो मार्केट दे देगा, आपको मुझे मेरे पास आने की जरूरत ही क्या है? आप तो सेंसेक्स का एक इंडेक्स फंड खरीद लीजिए, आपको मिल जाएगा अगर आप सही समय तक उसमें लगे रहेंगे। दैट इज हाउ वी हैव टू थिंक कि अगर लाइफ टाइम में 13.5% मिल रहा है, आपको बताऊं 235 ईयर्स ऑफ हिस्ट्री ऑफ द डाउ जोन्स इंडेक्स, द कंपाउंडेड रिटर्न इज 9.35%। अगर उस मार्केट में अगर मैं पैसा लगाऊंगा तो मैं ये हर इक्विटी के बारे में यही सोचूंगा कि इसमें 9.25 से ज़्यादा मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है, ऐसा दिख रहा है, व्हाट इज़ द प्रोबेबिलिटी? वो प्रोबेबिलिटी कैलकुलेट की जा सकती है, इसीलिए आपको एडवाइजर या फंड मैनेजर की ज़रूरत है। लेकिन एक मोटी बात यह है कि जो इंडेक्स में पैसा बन रहा है, अगर आपको लगता है कि इससे ज़्यादा मुझे आगे इस फंड में या इस इन्वेस्टमेंट में मिलने वाला है तो आगे बढ़िए, अगर उससे या उससे कम मिल रहा है तो इंडेक्स ही खरीदिए, मेरे पास आने की जरूरत ही नहीं है आपको। दैट इज़ द ओनली एडवाइस आई हैव फॉर यू। हाउ मच द मनी विल बी मेड इन दिस इकोनॉमी, इसमें कोई दो राय है ही नहीं। दैट दिस इज़ द फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी इन द वर्ल्ड, मैं सारी दुनिया में इन्वेस्ट करता हूँ, सारी दुनिया में इन्वेस्ट की एडवाइस देता हूँ। टुडे इट सीम्स टू मी दैट दिस इज़ द बेस्ट इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन इन द वर्ल्ड, सारी दुनिया के लोग यहाँ आने वाले हैं। छोड़ के सिर्फ एक बात, अगले साल में अगर US में इंटरेस्ट रेट बढ़ेंगे तो वहाँ इन्वेस्टमेंट ज़्यादा जाएगी, लेकिन उसके अलावा एक्सेप्ट फॉर दैट इवेंट एज इक्विटी मार्केट दिस इज द बेस्ट मार्केट दैट यू कैन फाइंड इन द वर्ल्ड फॉर द नेक्स्ट 3 ईयर्स। परसेंटेज क्या होगा
वो 13.5 के ऊपर होना चाहिए ऐसा मान के मैं चलता हूँ, इसलिए मैं ये बिजनेस खोल के बैठा हूँ। थैंक यू आशुतोष जी, थैंक यू आशुतोष जी। वी विल वाइंड अप हियर बिकॉज वी आर रन आउट ऑफ टाइम। जस्ट अ कपल ऑफ थिंग्स, वी एक्सपेक्ट यू इन द सेम नंबर्स फॉर द इवेंट विच इज गोइंग टू हैपन नेक्स्ट मंथ, दैट इज ऑन 11th ऑफ मार्च, एंड ऑल्सो फॉर द अनदर इवेंट विच इज गोइंग टू हैव ऑन 12th ऑफ अप्रिल। One small announcement, which I apologize for that. We left the name of one of our sponsors, that is IDFC Mutual Fund, who are our silver sponsors as well, and they support us creatively with giving so many tools and all. Thank you for that, and I hope you enjoyed the session. Shubh Ratri, good night. Do take very good care of yourself as well as your money. Happy investing. Thank you.